أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون برادران اسلام دینی اور ملی بھائیوں نوجوان دوستوں احباب بزرگوں قابل احترام ماں اور بہنوں اللہ کی فضل و کرم کے بعد اس کی توفیق کے بعد بنگلور دروس کے ہمارے احباب شباب کی دعوت پر آج کا یہ پروگرام منعقد ہو رہا ہے اور اس پروگرام کے لیے جس عنوان کا انتخاب کیا گیا ہے وہ عنوان حالات اور ظروف کے مطابق اس وقت خاص طور پر اس کی اہمیت کی بنیاد پر منعقد کیا گیا ہے یا اس عنوان کا انتخاب کیا گیا ہے آج کے لیے جو عنوان ہے جیسا کہ آپ نے اشتہارات میں دیکھا ہوگا سچے علماء حقیقی علماء اور متعالمین یعنی علم کے دعوے دار اور علم ظاہر کرنے والے اپنے آپ کو علماء ظاہر کرنے والے جو حقیقت میں عالم نہیں ہیں علم کا دعویٰ کرنے والے جو حقیقت میں علم والے نہیں ہیں یہ عنوان اللہ کے کلام کی آیات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اسی طرح سے امت کے اجلا علماء محققین کی تصریحات اور ان کے اقوال کی روشنی میں ان کی اقتباسات کی روشنی میں اختصار کے ساتھ میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں گا اور اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تبارک و تعالی امت کو علم اور علماء کا صحیح مقام جاننے کی توفیق عطا فرمائے سچے علماء حقیقی علماء کون ہیں ان کی پرکھ کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور متعالمین جو ہیں جو حقیقت میں علماء نہیں ہیں بلکہ اپنے آپ کو علماء ظاہر کرتے ہیں اپنے آپ کو علماء بنا کر کے پیش کرتے ہیں اور اسی طرح کا حلیہ اسی طرح کا رہن سہن بلکہ اس سے بھی کہیں زیادہ تکلف کے ساتھ ان کا لباس ان کا رہن سہن بلکہ بسا اوقات ان کا رویہ شریعت کی روشنی میں قابل ملاحظہ بھی ہوتا ہے اس طرح کا رویہ اختیار کرتے ہیں اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے اہم مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ چونکہ وہ علماء نہیں ہیں اور اپنے آپ کو علماء ظاہر کرتے ہیں عالم ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں اور وہی مناسب جو اہل علم کے شایان شان ہیں ان پر بیٹھنا قابض ہونا چاہتے ہیں اور علمی مناسب جو ہیں علمی دعوتی تعلیمی تربیتی جو ذمہ داریاں ہیں ان ذمہ داریوں کا اپنے آپ کو اہل ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں کوئی اسٹیج سجا کر تقریریں کرتا ہے کوئی وہاں سے فتوے دیتا ہے امت کے بڑے بڑے سنگین اور خطرناک مسائل میں بھی اپنے آپ کو ساجیدار اور شریک بناتا ہے یہی نہیں بلکہ میرے بھائیوں میرے بزرگوں کوئی اپنے آپ کو محقق سمجھتا ہے بلکہ یہ معاملہ اس حد تک اس دور میں آگے بڑھ چکا ہے کہ شہرت کی بنیاد پر آدمی اپنے آپ کو سب سے زیادہ مضبوط سمجھتا ہے اور اپنے فالوورز اور اپنے چاہنے والوں یا اپنی مقبولیت کی بنیاد پر وہ اس حد تک بھی تجاوز کر جاتا ہے کہ بڑے بڑے مسائل پر
जिन मसाइल में उम्मत के उलमाए किबार ने, जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला ने रासिखीन होने का शरफ़ अता फ़रमाया है, रब्बानियीन होने का शरफ़ अता फ़रमाया है, उनकी तसरीहात के बिलमुकाबिल अपनी बातें पेश करता है। यही नहीं बल्कि किबार उलमा की, उम्मत की किबार उलमा की टीम को, और जिनकी तादाद सैकड़ों बल्कि हज़ारों में हो सकती है, ऐसे उलमा की भी तगलीद करता है, तजहील करता है, उन्हें उनके मवाकिफ़ में गलत ठहराता है, बल्कि जाहिल करार देता है उन्हें, और उनके मवाकिफ़ को जहालत का मौक़िफ़ ठहराता है। ये हालत बन चुकी है। इस तरह के पस मंज़र में और उम्मत के अवाम को तो आम तौर पर अपनी खिताबात में, अपनी तकरीरों में, अपने मसाइल के जवाबात में आम तौर पर मेरे भाइयों इस तरह की बातें वो बतलाते हैं कि जो किसी भी तरह से शरीयत के उसूलों से मेल नहीं खाता। मेरे भाइयों, मेरे बुज़ुर्गों, बात को तूल न देते हुए आइए उसूली तौर पर चंद अहम बातों को समझें, और इस मसले के हवाले से, इस उन्वान के हवाले से जो अहम और ज़रूरी बातें मैं इख्तिसार के साथ ही आपके सामने रखना चाहता हूँ, उसे भी समझने की कोशिश करें। दुआ है कि अल्लाह तबारक व ताला इन बातों को मुझे आपके सामने कमा हक़ हूँ इख्तिसार के बावजूद भी रखने की तौफीक अता फ़रमाए, और अल्लाह तबारक व ताला हमारे इन अहबाब बेंगलोर दुरूस के ज़िम्मेदारान जो नौजवान हैं, हिम्मत और हौसला रखते हैं और किताब व सुन्नत की नशर व इशाअत के लिए हमेशा कोशा रहते हैं, अल्लाह ताला इनकी कुर्बानियों को, इनकी कोशिशों को कबूल फरमाए। मेरे भाइयों, मेरे बुज़ुर्गों, इल्म क्या है? इल्म की तारीफ़ करते हुए, यानी इल्म की लुगवी तारीफ़ करते हुए, क्योंकि उलमा और मुतालिमीन की बात है, इसलिए ज़रा यहाँ से बात समझते हैं। इल्म की तारीफ़ क्या है? इल्म की डिफिनीशन क्या है? अरबी ज़बान के अंदर इल्म कहते हैं जहालत की ज़िद को। जहालत की ज़िद जो है वो इल्म है, और इल्म का की जो ज़िद है वो जहालत है। अब इल्म कहते किसे हैं जो जहालत की ज़िद है? इदराकु शैई अला मा हुवा अलैहि इदराकन जाज़िमन, किसी चीज़ को उसकी अपनी हालत में मजबूती के साथ कैच करना, किसी भी चीज़ को उसकी अपनी हालत पर पा लेना, हासिल कर लेना, जान लेना, समझ लेना, यह है इल्म। अब ये कहीं भी इस्तेमाल हो सकता है, क्योंकि किसी भी चीज़ को उसकी अपनी असली हालत पर इदराक कर लेना, जान लेना, जैसे वो है उसी तरह से कैच कर लेना और उसको समझ लेना, अजबर कर लेना, ये इल्म है। ये अरबी ज़बान के अंदर डिक्शनरी में इसी को इल्म कहते हैं। लेकिन जब हम आगे बढ़ेंगे, हम शरीयत की बात कर रहे हैं, इल्म यानी इल्मे शरीयत, इल्म यानी इल्मे दीन, उलमा यानी उलमाए दीन, उलमा यानी उलमाए शरीयत, ये जब हम बात करते हैं तो हमें यह समझना है कि शरीयत की इस्तिलाह के अंदर इल्म किसे कहते हैं, और इन बातों को गौर से सुनने की ज़रूरत है, क्योंकि ये सारी बातें उम्मत के उन चीदा उलमा की हैं, उन मुहक्किकीन की हैं, उन बारीईन की हैं, जिनके इल्म से पूरी दुनिया, आलम इस्लाम फ़ायदा उठा चुका है, आज भी उठा रहा है, और इंशाअल्लाह तबारक व तआला मुस्तकबिल में भी इनकी किताब व सुन्नत की तालीमात से दुनिया फ़ायदा उठाती रहेगी। शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इल्म क्या है? अल इल्म हुव दलील मुर्शिद, इल्म नाम है दलील का। इल्म किसे कहते हैं? इल्म कहते हैं दलील को, जो रहनुमाई करने वाली हो, इरशाद करने वाली दलील को इल्म कहते हैं, और जब हासिल करने वाला उस इल्म को मोहब्बत के साथ, लगन के साथ हासिल करेगा और उसे सीखेगा, उसे तलब करेगा, तो वो इल्म जो है, जो दलील मुर्शिद है, रहनुमाई करने वाली दलील है, वो उसे अल्लाह तबारक व ताला के लिए इखलास और अल्लाह के लिए इखलास के साथ काम करने की तालीम देगी। ये है इल्म। असल में इल्म दलील मुर्शिद का नाम है, और जब इंसान उस दलील मुर्शिद को हासिल करेगा इखलास के साथ, मोहब्बत के साथ, तो अल्लाह के लिए इखलास और अल्लाह के लिए इखलास के साथ काम करने की पहचान उसे होगी। इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ऐसे ही उनके शागिर्द इमाम इब्न कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इल्म कहते हैं मारिफतुल हक की भी दलील ही। इल्म नाम है हक को दलील के साथ जानना। इल्म किसे कहते हैं? हक को, हक बात को, हक मौकिफ को, हक चीज को दलील के जरिए से जानना, दलील के साथ जानना, यानी दलील होनी चाहिए। यह हक है, इसकी क्या दलील है? यह हक है, इसकी क्या दलील है? यह हक है, इसकी क्या दलील है? तो हक उस वक्त तक हक नहीं होगा जब तक कि उसकी दलील ना हो, और दलील की रोशनी में हक की परख ना की जाए। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, दूसरी किताब के अंदर
इमाम इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं दलील इल्म के बारे में, अल इल्म हुव दलील अलल इखलास व हुव दलील अलल मुताबा। इल्म जो है ये इखलास की दलील है और मुताबात की दलील है, यानी इल्म उसे कहते हैं, उस दलील को कहते हैं जो दलील अल्लाह तबारक व तआला के लिए इखलास तक हमें पहुँचाए, और वो चीज़ वो दलील जो हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत आपकी इत्तिबा और आपकी पैरवी तक हमारी रहनुमाई करे। ये है इल्म शरीयत का, ये है शरीयत का इल्म जिससे अल्लाह का इखलास मालूम हो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुताबात मालूम हो, अल्लाह तबारक व तआला के लिए इखलास के साथ अमल करने का रास्ता मिले, जिससे रहनुमाई हासिल हो अल्लाह की मर्जियात की, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और आपकी सीरत की, ये हकीकत में शरीयत के अंदर इल्म कहलाता है। अच्छा, जब हम इल्म कहते हैं, शरीयत की रोशनी में इल्म कहते हैं, तो आप ये जान लें कि अल्लाह की किताब में, नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों में जहाँ भी इल्म आया है और जहाँ भी इल्म का तस्किरा है, उलमा का तस्किरा है, उन तमाम जगहों पर जहाँ जहाँ इल्म की तारीफ़ की गई है, मदहोसना की गई है, उलमा की मनकबत बयान की गई है, उलमा की फजीलत और उनका मकाम नुमाया किया गया है, इन तमाम जगहों पर इल्म की फजीलत, उलमा की फजीलत से मुराद दीन का इल्म है, शरीयत का इल्म है, दीन के उलमा हैं, शरीयत के उलमा हैं जिनकी फजीलत है, जिनकी मनकबत है और जिनकी मदहोसना सताइश की गई है, इसलिए इसे समझना ज़रूरी है। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, इस सिलसिले में अल्लामा अब्दुल मोहसिन इबन हमद अल अब्बाद अल बद्र, जो हम सबके उस्ताद भी हैं और चोटी के इमाम हैं, आलिम है इस वक्त दुनिया के अंदर हदीस के सबसे बड़े उलमा की फहरिस्त में उनका सरे फहरिस्त उनका नाम है। तो मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, अब हमें इस बात को यहाँ समझ लेना चाहिए कि यह है इल्म, यह है इल्म, इल्म यह है, उलमा ये हैं जिनकी तारीफ़ की गई है, उससे मुराद शरीयत का इल्म है, शरीयत के उलमा हैं। इतनी बात जानने के बाद अब एक मज़मून बाकी बचता है कि उलमा शरीयत के उलमा कौन हैं। दूसरी बात बाकी बचती है कि शरीयत के उलमा या सच्चे उलमा की पहचान क्या है, कैसे हम जानेंगे, इस पर अभी हम थोड़ी देर के बाद गुफ्तगू करते हैं। उससे पहले जब हमने इल्म का माना समझ लिया, लुगवी माना, इस्तिलाही माना, तो आइए ज़रा जो सच्चे उलमा और मुतालिमीन, ये मुतालिमीन क्या चीज़ है, मुतालिमीन का ज़रा सा माना समझना ज़रूरी है। और यही बात अगर हमने समझ लिया तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला उलमा कौन है इनकी परख आसान हो जाएगी, और उलमा जो नहीं हैं वो मुतालिमीन हैं उनकी परख भी आसान हो जाएगी, और फिर इल्म हासिल करने के लिए किसके दस्तक, किसके दरवाज़े पर दस्तक देनी है, किसके सामने जानवे तलम्मुज तय करना है, किसके सामने घुटने टेकना है, किसके किसके मजलिस में हाजिर होना है और किसकी मजलिस में बैठ करके इल्म हासिल करना है, ये सलीका हमें मालूम पड़ जाएगा। तालुम, मुतालिम, ये इस्म फाइल का सेगा है और ये तालुम से बना हुआ है। आप देख रहे हैं कि इल्म ऐन लाम मीम है, उसी से ये तालुम भी बना हुआ है। वो अलीमा यालमु सुलासी मुजर्रद है, जो क्या नाम है, इसम जो फेल है माजी का और उसी से इसम फाइल है। मेरे भाइयों, और इसमें ये जो अलीमा यालमु है, इसको अरबी ज़बान के अंदर बाब समेआ से कहा जाता है, समेआ यस्मउ। खैर, ये जो तालुम है ये तफाउल के बाब से है, उसी इल्म के रूट से बाब तफाउल है। आलिम जो सच्चा जानने वाला है, मुतालिम जो असल में जानने वाला नहीं है लेकिन अपने आप को इल्म वाला जाहिर करता है, अपने आप का, अपने आप को इस बात का दावा करता है कि मैं इल्म वाला हूँ, चाहे ज़बान से करता हो या अपने किरदार से करता हो या और उसके असबाब और वसाइल और लवाजिमात के ज़रिए से करता हो, लेकिन बहरहाल वो हकीकत में आलिम नहीं बल्कि अपने आप को उलमा जाहिर करता है। आइए समझते हैं तालुम, और ये जो बात मैं आपको जिक्र कर रहा हूँ आपके सामने, ये सारी बातें जो हैं ये लुगवी बातें कुतुबे लुगह से बयान की जा रही हैं, लुगत की जो किताबें हैं, बड़ी बड़ी किताबें जिनका ये मौका नहीं है नाम जिक्र करना, बहरहाल जितनी भी लुगत की बड़ी किताबें हैं सब में ये सारी चीज़ें मौजूद हैं। तालुम जो है, तालुम से इस्म फाइल है मुतालिम, यानी तालुम के माने होते हैं इल्म का दावा करना, और मुतालिम के माने होते हैं इल्म का दावा करने वाला। तालुम के माने होते हैं इल्म जाहिर करना, आलिम जाहिर, इल्म जाहिर करना, और मुतालिम के माने होते हैं अपने आप को आलिम जाहिर करना। तो यहाँ दो बातें हमारे सामने आ गई हैं, तालुम के अंदर दो माना पाया जाता है। एक माना पाया जाता है कि आलिम नहीं है लेकिन अपने आप को आलिम जाहिर करता है, दूसरा माना पाया जाता है आलिम नहीं है लेकिन इल्म वाला होने का दावा करता है। तो दो चीज़ें इसके अंदर हैं, दो चीज़ें हैं, एक है इल्म का इजहार और एक है इल्म का दावा,
यानी हकीकत में वो इल्म वाला नहीं है लेकिन अपने आप को इल्म वाला जाहिर करता है, आलिम जाहिर करता है, आलिम बना करके पेश करता है, आलिम नहीं है लेकिन आलिम होने का दावा करता है। हमने अर्ज़ किया ज़बान से करता हो या ना करता हो लेकिन अपने किरदार से, अपने फतवों से, अपने स्टेज से, अपने माइक से, अपने मीडिया से, बहरहाल अपने आप को वो उलमा की फहरिस्त में दाखिल करने की कोशिश करता है। दो चीज़ याद रखें, यही दो चीज़ें हैं, सच्चे उलमा और उसके बिलमुकाबिल इल्म का दावा करने वाले या इल्म का अपने आप को आलिम जाहिर करने वाले, इल्म का इजहार करने वाले। तो मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, दो चीज़ें हो गई हैं। ये दावा करना, दावे के अंदर फख्र का माना भी शामिल है, यानी अपने आप को, अपने आप के बारे में ये साबित करना कि मैं बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल हूँ, मेरे पास बहुत ज़्यादा इल्म है, और फिर उसकी बुनियाद पर अपने आप को ऊंचा समझना, दूसरे को नीचा साबित करना, अपनी तहकीकात को बहुत ज़्यादा ऊंचा साबित करना, अपने फतावों को, अपने मसाइल को, अपने मवाकिफ को बहुत ज़्यादा रेस करके पेश करना, ये भी इसके अंदर पाया जाता है, जो तालुम का लफ्ज़ है। तो बहरहाल ये उसका खुलासा है तालुम का, जिससे हमने मुतालिम यानी इसी का इस्म फ़ाइल। तो सच्चे उलमा जिसकी बात गुजर चुकी है और बकिया बातें आ रही हैं, ये उलमा कौन है, पहचान कौन है, और मुतालिमीन यानी जो आलिम नहीं है लेकिन इल्म का दावा करने वाले हैं, इल्म जाहिर करने वाले हैं और दूसरों पर फख्र और मुबाहात करने वाले हैं, हर मसले का जवाब देने वाले हैं। लुगत की एक बड़ी मशहूर किताब है जिसको मोजमुल गनी के नाम से लोग जानते हैं। ये मोजमुल गनी जो है, इसके अंदर मुसन्निफ ने लिखा है कि तालुम के माने, तालुम के अंदर अपने आप को आलिम जाहिर करना पाया जाता है, इल्म का दावा करने वाला पाया जाता है। उन्होंने एक मसल जिक्र की है कि फकीह, जो फकीह होता था यानी जो इल्म वाला होता था, लेकिन वो भी अगर ऐसे मसाइल का जवाब देता था जिसको उसको इल्म ना हो, यानी हर मसले का जवाब, कोई भी सवाल आया उसका जवाब हाजिर, कोई भी सवाल आया उसका जवाब हाजिर, कोई भी सवाल आया उसका जवाब हाजिर, तो ऐसे लोगों के बारे में कहा जाता था मुतालिमुन मरीजुत तालुम। ये तो मुतालिम है, ये क्या फकीह है भाई, हर चीज़ का जवाब देता है, हर चीज़ का जवाब देता है, इसको तो लगता है तालुम की बीमारी लग गई है। तो यहाँ तक सूरत हाल है मेरे भाइयों, जैसा कि उलमाए लुगत ने अपनी किताबों के अंदर लिखा हुआ है। कोई भी सवाल पूछो उसका जवाब दे रहा है। तो मोजमुल गनी के मुसन्निफ ने मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, ये बात अपनी लुगत के अंदर किताब लिखी, लुगत की किताब में लिखी है। अच्छा, अब आइए ज़रा देखते हैं कि हकीकी उलमा कौन है, सच्चे उलमा कौन है, कब किसी को सच्चा आलिम होने का हक पहुंचेगा, कब वो आलिम कहलाएगा सचमुच, ये आपके सामने पेश करना है। आइए मैं आपके सामने इमाम इब्नुल क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से पेश करता हूँ। इलामुल मुवक्किन में इमामुल क़य्यिम लिखते हैं अल उलमा उहुम। और मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, जहाँ से भी हमारे भाई, हमारे अहबाब, हमारी बहनें, हमारे नौजवान, हमारे बच्चे जहाँ से भी सुन रहे हैं, उन्हें चाहिए कि वो इन बातों को बग़ौर सुने। और ये बातें बहुत ही उसूली बातें हैं मेरे भाइयों, इस जज्बे से आपके सामने रखी जा रही हैं कि अल्लाह ताला आपको, हमको, सबको समझने की तौफीक अता फरमाए। इब्नुल क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं अल उलमाउहुम, उलमा कौन है, अल उलमाउहुम फुकहाउल इस्लाम, उलमा इस्लाम के फुकहा हैं। उलमा किसे कहा जाएगा, जो इस्लाम के फुकहा हैं, जिन्हें इस्लाम की फ़िक्ह हासिल है, जिन्हें इस्लाम की डीप इल्म है, जिनके पास इस्लाम की डीप और गहरी नॉलेज है, जो इस्लाम के बारे में गहरी गहरी बातों तक इल्म रखते हैं, फुकहा। मन युरिदिल्लाहु बिही खैरन युफक्किहु फिद्दीन, अल्लाह ताला जिसके साथ भला करना चाहता है उसे दीन की फ़िक्ह अता फरमाता है, दीन का फ़कीह बना देता है। तो उलमा हकीकत में वो हैं जिनके पास इस्लाम की गहरी मालूमात है, गहरा इल्म रखने वाले हैं। और कौन है, व मंदारत अल्फुतिया अला अक़वालिहिम बैनल अनाम, और दुनिया के अंदर, मखलूक़ात के अंदर, लोगों के बीच में जिनकी बातों पर फतवे का दारोमदार है, जिनकी बातों पर फतवे चलते हैं, जिनके अक़वाल पर फतवों का दारोमदार है, वो उलमा कहलाने के हकदार हैं। मजीद क्या है, अल्लज़ीना खुस्सू बिस्तिंबाति अहकाम, जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला ने खुसूसियत के साथ अहकाम के इस्तिंबात की तौफीक अता फरमाई है, जो ये मलका रखते हैं, जो इस बात की ताकत रखते हैं, इस बात की कुदरत रखते हैं अल्लाह तबारक व तआला की नवाजिश की बुनियाद पर कि वो मेरे भाइयों दलाइल से अहकाम मुस्तंबत करते हैं। तो इस्तिंबात की सलाहियत ये जिनके अंदर पाई जाती है उन्हें उलमा कहलाने का हक है। ऐसे ही वउनु बिज़ब्त क़वाइद अलहलाल वल हराम, और ये भी उन्हीं उलमा की खूबी है जिनको उलमा कहा जाना चाहिए। कहते हैं और उलमा वो हैं जिनके पास हलाल और हराम के कवायद मुतायन करने का एहतमाम है। अल्लाह अकबर, आप देख रहे हैं उलमा किसे कहा जाता है, ये है उलमा,
یہ ہے علماء. ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ نے چار پانچ جملوں کے ذریعے سے علماء کی صحیح پرکھ بتا دی ہے. دہرا دیتا ہوں جلدی سے, علماء کون ہیں؟ اسلام کی گہری معلومات رکھنے والے, اسلام کی فقہ رکھنے والے, جن کے اقوال پر لوگوں کے بیچ میں, انسانیت کے بیچ میں فتوے چلتے ہیں, اور جنہیں استنباط, احکام کے استنباط کی خصوصی صلاحیت عطا ہوئی ہے, اور جن کے پاس حلال و حرام کے قواعد طے کرنے کا ملکہ موجود ہے اور اہتمام موجود ہے, یہ ہیں علماء. ادھر سے پڑھا, ادھر سے پڑھا, یہاں اسٹڈی کر لیا, وہاں مطالعہ کر لیا, آج انٹرنیٹ کا دور ہے, یہاں وہاں سے آدمی اسٹڈی کر لیا اور اسٹیج پر کھڑا ہو گیا, اب جو سوال آ رہا ہے جواب دے رہا ہے, فتویٰ دے رہا ہے, ہر چھوٹے بڑے مسئلے میں انوالو ہو رہا ہے. امت کے بڑے بڑے مسائل جس میں بڑے بڑے علماء خاموشی اختیار کرتے ہیں, ان مسائل میں لوگ بولنا شروع کر دیتے ہیں. میرے بھائیو, ایسے لوگ علماء نہیں ہو سکتے. مزید آپ کو بتاتا ہوں میں. میرے بھائیو, خلاصہ کیا نکلا؟ علماء وہ ہیں جن کے پاس وحیین, یعنی کتاب و سنت کی وحی جو ہے نا, ان کے نصوص کی گہری معلومات ہیں, جن کے پاس ان کی فقہ ہے, اور جو اپنے علم کے مطابق ہدایت اور بصیرت کی روشنی میں عمل کرتے ہیں. یہ تو ہو گئی بات ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ کی. ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ علماء کی تعریف کرتے ہیں کہ علماء کون ہیں, تعریف کرتے ہیں یعنی پہچانواتے ہیں, علماء کی پہچان کیا ہے, کون ہے سچے علماء جنہیں علماء کہلانے کا حق ہے. فرماتے ہیں, من لہو فی الامت لسان صدق عام, جس شخص کو, جسے امت کے اندر عمومی طور پر سچی زبان حاصل ہے, یعنی امت کے اندر سچی زبان حاصل ہے, اس کے علم کی شہادت ہے, اس علم کی سچی گواہی ہے, اس کے علم کی سچی بشارت ہے, اس کے علم کا سچا چرچا ہے, یہ لوگ ہیں. اور وہ شہدت لہ الامت بالعلم, اور امت اسے کہ اس کے عالم ہونے کی گواہی دیتی ہے, فہو عالم, تو وہ عالم ہے. کہتے ہیں اسی لیے اگر ایک شخص, ایک انسان علم حاصل کرتا رہے, علم حاصل کرتا رہے, علم حاصل کرتا رہے, اہل علم سے اس قدر علم میں پختہ ہو جائے کہ اس کا چرچا ہونے لگے, اس کے علم کی مدح و ثنا ہونے لگے, اور امت کے ہر طبقے کے اندر, ہر جنس کے اندر, تمام جماہیر یعنی زیادہ تر لوگ, عوام سب کے اندر جب یہ چرچا ہو جائے, اس کے علم کی مدح و ثنا ہونے لگے, اس کی علم کی ستائش ہونے لگے, تو ایسے شخص کو امام ہدایت کہا جاتا ہے, ہدایت کا پیشوا کہا جاتا ہے. اور یہی وہ لوگ ہوتے ہیں جو تاریکیوں میں امت کے لیے روشنی کا چراغ جلاتے ہیں. یہ ہیں امت کے علماء, جیسا کہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ نے فتاوی میں لکھا ہے. اچھا, مزید اگر باتیں کریں سرسری طور پر, تو اور بھی اس کی وضاحت ہو سکتی ہے. علماء کون ہیں؟ علماء وہ ہیں جن کے پاس اللہ کی شریعت کا گہرا علم ہے, دین کی فقہ موجود ہے, اور میرے بھائیو جن کے پاس اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکمت عطا, جنہیں اللہ تعالیٰ نے حکمت عطا فرمائی ہے. وَمَن يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا, یہ ہے. اچھا, تو علماء کے بارے میں یہ اختصار کے ساتھ چند باتیں ہیں, ساری باتیں تفصیل سے نہیں کرنی ہیں, کیونکہ اختصار کے ساتھ ہی یہ باتیں ہمیں مکمل کرنی ہیں. علماء امت کے وارث, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان میں, زبان نبوت سے اس کی تشریح فرما دی تھی, العلماء ورثۃ الانبیاء, علماء انبیاء کے وارث ہیں. وَإِنَّ الْأَنْبِيَاءَ لَمْ يُوَرِّثُوا دِينَارٌ وَلَا دِرْهَمًا وَإِنَّمَا وَرَّثُوا الْعِلْمَ فَمَن أَخَذَهُ أَخَذَ بِحَظٍّ وَافِرٍ. اللہ کے نبی نے فرمایا تھا کہ علماء انبیاء کے وارث ہیں, نبوت کی وراثت علم ہے, جو نبیوں کا علم, نبیوں کی وراثت جو علم ہے اسے حاصل کرے گا, وہ نبی کا وارث مانا جائے گا, اور وہی عالم کہلانے کا حقدار ہے. میرے بھائیو, میرے بزرگو, اب آپ غور کر لیجئے, آگے بات آ رہی ویسے انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ, کہ بھلا آپ سوچئے کہ اتنی کڑی شرطیں, اتنی اونچی اور معیاری شرطیں جب اہم امت کے علماء نے لگائی ہیں, اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے بھی اس بات کی وضاحت ہوتی ہے, تو آپ بھلا بتائیے کہ کیسے کسی کو حق پہنچتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو عالم کہے. آج بھی وہ سرزمین سعودی عرب کی, جسے علماء کا سرچشمہ کہا جاتا ہے, علماء کا گڑھ کہا جاتا ہے, جہاں کبار علماء کی ٹیم ہے, جہاں حیا ہے, پوری الحمدللہ کمیٹیاں ہی کمیٹیاں ہیں امت کی, چوٹی کے علماء کی بصیرت اور علم کا خزانہ وہاں پر موجود ہے, وہاں بھی بڑی تعداد علماء کی جو کبار ہیں میرے بھائیوں, وہ آج بھی اپنے آپ کو علماء نہیں کہتے ہیں, بلکہ اپنے آپ کو طالب علم کہتے ہیں. سبحان اللہ, کبار علماء اپنے آپ کو طالب علم کہلاتے ہیں, اور آج جو غیر علماء ہیں, آؤٹ سائڈرس ہیں, مختلف فنون سے, مختلف لائنوں سے پڑھنے والے یا دلچسپی رکھنے والے, وہ اگر دین کے کام میں اگر آتے ہیں, دلچسپی ہے انہیں کچھ پڑھنے سیکھنے, پڑھنے پڑھانے بتانے کی, تو وہ میرے بھائیوں وہ تجاوز کر کے حد سے باہر نکل جاتے ہیں, اور اپنے آپ کو اس طرح سے پیش کرتے ہیں کہ اب امت ان سے مسئلے پوچھے, ان سے فتوے حاصل کرے, ان کی تحقیقات پر عمل کرے, ان کے ویڈیو سے جڑ جائے, اور اس طرح کا رویہ, اس طرح کے تام جھام کیے جاتے ہیں, ایسے ایسے جتن کیے جاتے ہیں اپنے آپ سے لوگوں کو جوڑ
जोड़ने के लिए और आवाम को रिझाने के लिए, मकबूलियत के लिए मीडिया का मजबूत सहारा लिया जाता है और जुब्बे कुब्बे हुलिये बना बना करके लोग लंबी लंबी बातें करते हैं। अफसोसनाक है। उम्मत की पहचान, उम्मत में उलमा की पहचान क्या है? एक बात अच्छी तरह समझ लेना ज़रूरी है कि उम्मत में उलमा की पहचान क्या है। उम्मत में उलमा की पहचान, वो खसूसियत क्या है, वो इम्तियाजी शान क्या है जिससे उलमा की पहचान होती है? मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, मैं दो चार निकात इस हवाले से आपके सामने रखना चाहूँगा। पहली बात तो ये है कि उलमा सच्चे जो होते हैं उनके पास ये इम्तियाज की खसूसियत पाई जाती है जो दूसरों के पास नहीं पाई जाती है। वो क्या है? वो ये होता है कि जब अवाम और उम्मत के अवाम मेरे भाइयों किसी मसले में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मीरास से नावाकिफ़ होते हैं, वरासत नबूवत से नावाकिफ़ होते हैं, लाइल्म होते हैं, तो ये उलमा अल्हम्दुलिल्लाह उससे वाकिफ़ होते हैं। इम्तियाज़ उनका ये है कि अवाम जिस चीज़ से जाहिल होती है अल्हम्दुलिल्लाह उनके पास उस सिलसिले में खुली बसीरत होती है और खुली रोशनी पाई जाती है। ऐसे ही जहाँ शुबहात का मसला होता है, जहाँ कन्फ्यूज़न की बात होती है, जहाँ उलझन का मसला हो सकता है और बहक जाने का ख़तरा होता है, ऐसे मसाइल में जहाँ अवाम बहक जाते हैं, अच्छे अच्छे बहक जाते हैं, वहाँ उम्मत के सच्चे उलमा अपनी कदम की गहराई के ज़रिए से इल्म की रसूख की बुनियाद पर साबित कदम रहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और पहाड़ों की तरह से डटे हुए होते हैं। कभी उनके पाए सबात में लग्जिश नहीं आती है, कभी उलझन का शिकार नहीं होते हैं, सारी दुनिया बेचैन होती है और उसकी रहनुमाई आती है तो लोगों के दिलों को करार आ जाता है, सुकून आ जाता है। मेरे भाइयों, इसीलिए मेरे इब्नुल क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जब कभी हालात नासाजगार हो जाते, उलझन पैदा हो जाती, कोई मामला पेचीदा दुश्वार गुजार पेश आ जाता, तो हम अपने इमाम, अपने उस्ताज मेरे भाई शेखुल इस्लाम इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह के पास चले जाते, उनके सामने मसला पेश करते, अल्हम्दुलिल्लाह वो पहाड़ जो इल्म का था वो इस तरह से उस मसले में रहनुमाई कर देता कि दिलों को करार आ जाता और जहनों में सुकून पैदा हो जाता और सारी उलझनें काफूर हो जाती, ख़त्म हो जाती। तो ये हालत हुआ करती थी उम्मत के सच्चे उलमा की। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, तो अल्लाह तबारक व तआला उन्हें जो इल्म का इम्तियाज़ अता फरमाया है उस बुनियाद पर उलझन का शिकार नहीं होते अल्हम्दुलिल्लाह, बल्कि वो उम्मत की रहनुमाई करते हैं और पहाड़ों की तरह से डटे रहते हैं। इसलिए इमाम इब्नुल क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जो रासिख फिल इल्म होता है, गहरे इल्म वाला सच्चा आलिम होता है, अगर उसके ऊपर समंदर की मौजों की तरह से और समंदर के मौजों की थपेड़ों की तरह से अगर शुबहात आ जाएं, कन्फ्यूज़न की चीज़ें आ जाती हैं ना, तब भी उसके यकीन को मुतजलजल नहीं कर पाती हैं, ना उसे शक शुभे में डाल पाती हैं। क्यों? इसलिए कि वह इल्म में अल्हम्दुलिल्लाह रसूख के मरहले तक पहुंचा हुआ है। इसलिए ये इस तरह की चीज़ें, शुबहात और कन्फ्यूज़न की चीज़ें, ये उसे कुछ उसका कुछ भी बाल बेका नहीं कर पाती हैं, और जैसे ही उसके ऊपर कोई शुबहा आता है वो बड़ी आसानी के साथ अपनी इल्म की चौकीदारी से, इल्म की पुख्तगी से उसे टाल देता है। ये है मेरे भाइयों, ये है उलमा की पहचान। ऐसे ही उलमा इस तरह से भी पहचाने जाते हैं कि वो अल्लाह तबारक व ताला के इल्म के, दीन के इल्म की राह में और अल्लाह के दीन की तरफ दावत की राह में पूरे तौर पर कुर्बान होते हैं, अपना वक्त खर्च करते हैं, अपनी जाफिशानी का सबूत देते हैं और हर तरह से उसके लिए तैयार रहते हैं। ऐसे उलमा की पहचान ये भी है कि वो रियाकारी नहीं करते, दिखावा नहीं करते, दुनिया के सामने अपना हुलिया, शक्ल व सूरत और दुनिया भर का ताम झाम करके अपने आप को पॉपुलर करने की कोशिश नहीं करते हैं, बल्कि मेरे भाइयों वो अपनी इबादत से, अपनी रियाजत से, अपनी नेकी से, अल्लाह तबारक व ताला के खौफ से, अल्लाह की खशियत से पहचाने जाते हैं। ये है अहले इल्म की पहचान। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, इसीलिए जब इन खूबियों वाला जब आपको मिले तो आप समझ लें कि वो अल्हम्दुलिल्लाह उसे हम आलिम समझेंगे और उलमा का एतबार उसे मिलेगा। यही है अल्हम्दुलिल्लाह। ऐसी उलमा की एक पहचान और भी है। उलमा को कैसे पहचानेंगे? उलमा को इस तरह से पहचानेंगे कि उलमा दुनियावी मकासी, दुनियावी मफादात और माल और दौलत और शोहरत और रियाकारी और दिखावा और नमूत और पब्लिसिटी और पॉपुलरिटी, मेरे भाइयों, और ऐसे ही आज मीडिया का दौर है, कितने फॉलोअर्स हैं आपके, कितने व्यूवर्स हैं आपके, कितने सब्सक्राइबर हैं आपके, और कितने कितने लाखों करोड़ों लोगों ने आपको सुना है और देखा है, इस तरह की ओछी हरकतों से, ओछी सोचों से कहीं ज़्यादा बाला और बरतर होते हैं, इससे कहीं ज़्यादा ऊंचे होते हैं। इससे उन्हें कोई सरोकार नहीं होता कि उसे कोई कितना सुनता है, कितना देखता है, कितना उसे फैलाया जाए, कितना उसे पॉपुलर किया जाए। नहीं मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, आपको फैलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बल्कि इल्म सच्चा होगा अल्हम्दुलिल्लाह उसे ढूंढ करके उसका मुतलाशी वहाँ तक पहुँच जाएगा। आज हम जानते हैं कि हमारे उम्मत के असलाफ़ कदीम उलमा ने रसाइल पतले पतले लिखे हैं, आज उसे
अमरीका अफ्रीका की लाइब्रेरी में ढूंढा जा रहा है, उसके मुसवदे ढूंढे जा रहे हैं, उसके मखतूते तलाश किए जा रहे हैं, उसके पीछे लाखों करोड़ों खर्च किया जाता है। क्यों? इसलिए कि वो सच्चा इल्म है जो सच्चे उलमा के कलम से उनकी ज़बान से निकला हुआ है। तो इसकी कोई ज़रूरत नहीं होती सच्चे उलमा की, उलमा को कि वो जाएँ। अच्छा, एक बहुत अहम बात आपके सामने मैं जिक्र करना चाहता हूँ मेरे भाइयों, और इसे अपने पल्ले बांध लो, ख़ासतौर पर हमारे भाई आवाम जो इस सिलसिले में बहुत ज़्यादा उलझन का शिकार होते हैं। बहुत सारे फ़ोन भी आते हैं मेरे भाइयों, बहनों के फ़ोन आते हैं, भाइयों के फ़ोन आते हैं, जो तहकीक और जस्तुजू के मैदान में निकलना चाहते हैं वो कंफ्यूज होते हैं, क्योंकि वो मीडिया में जब तलाश करते हैं तो उन्हें यही सब चेहरे नजर आते हैं जो मेरे भाइयों मेरे बुजुर्गों दुनिया के मफादात के पेश नज़र अपने आप को इसी सिलसिले में, वो आलिम नहीं है लेकिन अपने आप को आलिम जाहिर करना चाहते हैं, इल्म का दावा करते हैं और मुख्तलिफ अंदाज से अपने आप को बहरहाल पॉपुलर करने की कोशिश करते हैं। ऐसे लोगों तक पहुंचते हैं वो, फिर उन्हें उलझन होती है, फिर वो पूछते हैं क्या करें, इनके बारे में क्या कहते हैं, इनके बारे में क्या कहते हैं, इनको सुने कि ना सुने, इनको पढ़ें कि ना पढ़ें, इन्होंने ये मसला बयान किया, इन्होंने ये मसला बयान किया, ये सारे मसले खड़े हो जाते हैं, मुश्किल पैदा हो जाती हैं। एक नुक्ता बहुत ही अहम और बुनियादी है, उसे ख़ास तौर पर इन सारी शर्तों के बाद उलमा की पहचान क्या है, किसे आलिम कहा जाए, किसे आलिम समझा जाए, इल्म का एतबार कैसे कायम होगा, किसी को कैसे मोतबर माना जाए कि वाकई ये इल्म के काबिल है, इल्म हासिल करने के काबिल है, तो एतबार कैसे होगा, इसे समझने के लिए हमें ये आखिरी नुक्ता ख़ासतौर पर समझना चाहिए। वो क्या है? वो ये है कि आलिम पहचाना जाता है, सच्चा आलिम पहचाना जाता है उलमा और मशाइख की उसके बारे में इल्मी शहादत की बुनियाद पर, यानी उलमा और मशाइख और ख़ासतौर पर उसके अपने उलमा और मशाइख, तालिब इल्म है उसके उलमा होंगे, उसके असातज़ा होंगे, उसके मशाइख होंगे, उसके मुरब्बियान होंगे। याद रखो, बगैर मुअल्लिम के कोई आलिम सच्चा नहीं हो सकता, कोई सच्चे मुरब्बी के बगैर कोई तरबियत याफ्ता नहीं हो सकता, ये उसूल है मेरे भाइयों। इसीलिए पूरी दुनिया के मुअल्लिम हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। सिर्फ किताब काफ़ी होती तो रसूल को भेजने की ज़रूरत न होती, और सिर्फ रसूल काफ़ी होता तो किताब की दस्तावेज़ भेजने की ज़रूरत न होती। मेरे भाइयों, अल्लाह ताला ने किताब उतारी और उसको समझाने वाला, सिखाने वाला, बताने वाला, पढ़ाने वाला, तिलावत तालीम अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा गया। तो याद रखें, उस्ताद के बगैर इल्म हासिल सच्चा नहीं हो सकता। इसीलिए ये इल्म शरीयत नस्लन बाद नस्लिन वरासत के तौर पर चला आ रहा है। अल्लाह के नबी के सहाबा, नबी सहाबा से ताबईन, ताबईन से तबे ताबईन, वो इल्म जो था वो मुंतकिल होता चला आ रहा है, और सच्चा इल्म क़यामत तक ऐसे ही मुंतकिल होता रहेगा। उसके लिए हमें कुर्बानियाँ देनी पड़ेंगी। तो इल्म, आलम की पहचान क्या है? जिसके इल्म के सिलसिले में उसके मशाइख और उसके असातज़ा की गवाही और शहादत मौजूद हो। उलमा की गवाही से कोई आलिम होगा, अवाम की भीड़ से कोई आलिम नहीं माना जाएगा। इसके इतने व्यूवर हैं, 1 करोड़ लोगों ने देखा है, 1 करोड़ लोग देख लें, 1 अरब लोग देख लें, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता मेरे भाइयों। ये इल्म की शहादत नहीं है, इल्म की शहादत अहले इल्म देंगे। इल्म की गवाही, इल्म का एतबार अहले इल्म के बयान करने से होगा। इसलिए याद रखें कि उलमा की पहचान एक सबसे बड़ी ये है कि उनके आलिम होने की शहादत और गवाही उनके असातज़ा और मशाइख देंगे, उलमा देंगे कि हाँ, अब ये हमारा शागिर्द, हमारा ये तालिबे इल्म अल्हम्दुलिल्लाह अब पढ़ते लिखते सीखते, पढ़ते लिखते सीखते अल्हम्दुलिल्लाह इतना मुमारसा इसे हो चुका है कि अब ये दर्स देने के काबिल हो चुका है, ये हदीस बयान करने के काबिल हो चुका है, ये इस तरह के अवामी मसाइल के जवाब देने के काबिल हो चुका है। ये गवाही उम्मत के मशाइख और किबार उलमा की तरफ से मिलेगी, तब जाकर के उसे इस बात की अहलियत हासिल होगी कि अब वो इल्म आलिम माना जाए और वो इस काबिल हो जाए कि वो अपनी ज़बान से, अपने कलम से इल्म को फैलाने लगे। इस बात को समझ लें अच्छी तरह से मेरे भाइयों मेरे बुजुर्गों। इस सिलसिले में मैं आपके सामने ज़्यादा कुछ नहीं, लेकिन याद रखें, उम्मत और के उलमा की किबार और मशाइख की शहादत के बगैर दर्स देना, फतवा देना, तहदीस करना, जवाबात देना, स्टेज सजाना, मसनद दर्स पर बैठना और अपने आप को मुहक्किक बना लेना, मौकिफ़ साबित करना, ये बिल्कुल भी दुरुस्त नहीं है, जायज़ नहीं है। याद रखें, इस सिलसिले में इमाम मालिक इब्न अनस मेरे भाइयों, इमाम दारिल हिजरा मदीनतुर रसूल और मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बैठ करके बरसों तक दरस हदीस देने वाले इमाम चोटी के, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की तदरीस करने वाले, वो बयान करते हैं। सुनिए गौर से, इमाम मालिक का मकाम हमारे सामने है, हम जानते हैं इमाम मालिक कौन है और किस जबल का नाम है, ये किस पहाड़ का नाम है। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, सुनिए गौर से, कहते हैं, किसी आदमी के लिए जायज़ नहीं है कि अपने आप को किसी चीज़ का अहल बनाए,
किसी आदमी के लिए जायज़ नहीं है। अरबी पढ़ूँ, ला यंबगी लिरजुलिन यरा नफ्सहु अहलन लिशैइन, किसी आदमी के लिए जायज़ नहीं है कि अपने आप को किसी चीज़ के लायक समझे, हत्ता यसअल मन काना अअलम मिन्हु, यहाँ तक कि वो पूछे, सवाल करे उससे जो उससे ज़्यादा इल्म वाला हो, उससे पूछे, अपने बड़े उलमा से पूछ ले कि क्या मैं अब आपकी शागिर्दी, आप मेरी शागिर्दी आपके सामने है, क्या मैं इस काबिल हूँ कि मैं कुछ तदरीस करूँ, दर्स दूँ, खुतबा दूँ, बयान करूँ, तदरीस तहदीस कुछ करने के काबिल मैं हूँ कि नहीं हूँ, मैं इसका मेरे मैं इस मुझे इसका हक पहुँचता है कि नहीं पहुँचता है, पहले अपने बड़े उलमा से पूछ लें। सुभान अल्लाह, उलमा बड़े उलमा से पूछें तो गैर उलमा जो आलिम है ही नहीं, उनके पूछने से भी कुछ नहीं होने वाला मेरे भाइयों। और अगर कोई शहादत दे देता है कि इस लायक हो चुके हैं तो ये खयानत से कम नहीं है, याद रखें। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह खुद अपने बारे में फरमाते, अपने बारे में फरमाते, मा अफ्तैतु हत्ता सअल्तु रबीअता वा यहया इब्न सईद फअमरानी बिज़ालिक, कहते हैं मैं उस वक्त तक फतवा देने के लिए नहीं खड़ा हुआ, उस वक्त तक मैंने फतवा नहीं दिया, यहाँ तक कि मैंने अपने बड़े उलमा, अपने मशाइख से, रबीअ रहमतुल्लाह अलैह से, यहया इब्न सईद रहमतुल्लाह अलैह से पूछ लिया कि क्या मैं अब मसाइल का जवाब दे सकता हूँ, फतवा दे सकता हूँ। फअमरानी बिज़ालिक, तो इन दोनों पहाड़ जैसे इमामों ने मुझे हुक्म दिया कि हाँ अगर तुम फतवा देना चाहो तो आप दे सकते हो, तुम्हारी इतनी अहलियत हो चुकी है। वलौ नहयानी लंतायतु, और अगर इन दोनों ने मुझे मना कर दिया होता कि मालिक अभी तुम इस काबिल नहीं हो, तो लंतायतु, तो मैं उससे बाज रहता, मैं फतवा देने के लिए जबान नहीं खोलता। सुभान अल्लाह, देखा आपने, यह है उलमा की पहचान। उलमा उस वक्त, अहलियत वाले उलमा उस वक्त होते हैं जब उनके बड़े उलमा उनके बारे में गवाही दें। तो उलमा की पहचान उलमा की गवाही से होगी, अवाम की भीड़ से कुछ नहीं होने वाले मेरे भाइयों। ये सोशल मीडिया का अखाड़ा, क्या इसकी बुनियाद पर किसी के इल्मियत और किसी की आलमियत और किसी की मुफ्तियत या किसी की तहकीक का कोई मेयार कायम किया जा सकता है? ये तो अखाड़ा है, अखाड़ा है मेरे भाइयों, इसका कोई एतबार नहीं है। एतबार किसी के भी आलिम होने के सिलसिले में उससे बड़े उलमा की शहादत का एतबार है, ये बहुत बुनियादी चीज़ है। दूसरी जगह इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, कहते हैं हर आदमी जो मस्जिद में बैठ करके तहदीस करना चाह, यानी हदीस बयान करना चाहता हो, हदीस सुनाना चाहता हो, फतवे देना चाहता हो, जो भी आदमी चाहता हो, जिसे पसंद आए, जिसे अच्छा लगे कि वो हदीस बयान करने के लिए मस्जिद में मसनद लगा ले या फतवा देने की का मसनद लगा ले। आज के दौर में आप ऐसे कह सकते हैं कि किसी आदमी को हक नहीं पहुँचता है कि वो कहीं स्टेज लगा ले, बैनर लगा ले, कैमरा लगा ले, मीडिया पर बैठ जाए, किसी को हक नहीं पहुँचता है। हत्ता यहाँ तक कि यतशावर फीही अहले सलाह वल फ़ज़ल, यहाँ तक कि उस सिलसिले में अहले सलाह से, अहले फ़ज़ल, सुभान अल्लाह, सलाह वालों से और फजल मनकबत वालों के सामने, व अहलुल जिहा मिनल मस्जिद, मेरे भाइयों, और मस्जिद के जिम्मेदारों से, ये भी ज़रूरी है मेरे भाइयों। खैर आजकल तो लोगों ने अपना अपना अलग स्टेज बना रखा है, मस्जिद की ज़रूरत कहाँ बाकी बची है। लोग मस्जिदें भी अपनी बनाते हैं ताकि किसी से पूछने की ज़रूरत ना हो, कोई उसके अंदर इंटरफेयर की नौबत भी ना आए, आदमी बाख्तियार होकर के जो जैसे चाहे करे। कहते हैं मशवरा ले ले अहले सलाह और अहले फजल से, यानी अहले इल्म से और नेक लोगों से जो नेकी और सलाह के अंदर ऊंचा मकाम रखते हों, उनसे मशवरा कर ले। फ़इन राउहु अहलन लिज़ालिका, अगर वो उसे उसका अहल समझें, अगर वो उसके लिए उसे उसका अहल समझें कि हाँ ये फतवा तहदीस के लायक है, दर्स देने, खुतबा देने, प्रोग्राम करने, खिताबात करने के काबिल है, जलस तो बैठे। वमा जलस तो, उसके बाद अपने बारे में कहते हैं वमा जलस तू, और मैं खुद तदरीस के लिए, तहदीस के लिए, फतवे के लिए, मसाइल के लिए मैं नहीं बैठा। हत्ता शहीद अली, सुनो गौर से, हत्ता शहीद अली सबऊना शैखन मिन अहले इल्म अन्नी मौज़िउन लिज़ालिका। अल्लाहु अकबर, यह है उलमा की पहचान। आज दीन के इल्म का इस तरह से मेरे भाइयों इस्तेहसाल किया जा रहा है, हर ऐरा गैरा नत्थू खैरा, जहाँ से भी जिसको समझ में आता है, जहाँ जिस मैदान का है, जिस लाइन का है, आया जुब्बा कुब्बा बना लिया, हुलिया उलिया बना लिया, और टोपी रुमाल जुब्बा गुतरा लगा लिया, और उसके बाद एक सेटअप कर लिया कैमरे का, और वेबसाइटें बना ली, ये कर लिया, वो कर लिया, और मुहद्दिस और फ़कीह और मसाइल का जवाब देने वाला मुफ्ती बन करके बैठ गया। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, हो सकता है बातें आपको तलख लग रही हों, लेकिन ये उसूली बातें हैं जो शरह के ज़िम्न में आपके सामने कही जा रही हैं। देखिए, कहते हैं इमाम मालिक जैसा इमाम कहता है, मैं उस वक्त तक नहीं बैठा तर्स देने के लिए, फतवा देने के लिए, बयान करने के लिए, तहदीस करने के लिए, जब तक कि 70 अहले इल्म ने मेरे बारे में गवाही नहीं दे दिया, शहादत नहीं दे दिया कि मैं इसका अहल हो चुका हूँ। सुभान अल्लाह, इमाम मालिक जैसा इमाम 70 उलमा की गवाही का इंतज़ार करें
ताकि वो गवाही दे कि हाँ मैं इस लायक हो चुका हूं, तब मैं दर्श देने के लिए बैठूंगा। मेरे भाइयों, आजकल के जो ये लोग हैं, यानी जो उलमा नहीं है, मुख्तलिफ मैदान के लोग, कोई डॉक्टर है, कोई इंजीनियर है, कोई वकील है, कोई मेरे भाइयों मुख्तलिफ मैदानों के लोग हैं, कोई मुख्तलिफ इधर उधर के शरई गैर शरई उलूम, असरी उलूम कह सकते हैं, दुनियावी उलूम कह सकते हैं, बहरहाल उन्होंने वो इल्म हासिल किया है और उसके बाद वो आए और उनका जज्बा हुआ और बस वो उन्होंने, उनको कुछ ना समझ में आया, उन्होंने स्टेज सजा लिया, माइक लगा लिया और उसके बाद सारा सेटअप कर लिया। आजकल सोशल मीडिया का दौर है, मीडिया का दौर है, और उसके बाद सब कुछ करना शुरू कर दिया। इमाम मालिक जैसा चोटी का इमाम 70 अहले इल्म की गवाही का इंतजार करता है। जब तक ये गवाही नहीं दे देंगे कि मैं इस लायक हो चुका हूं, तब तक मालिक के लिए हलाल नहीं है कि दर्स देने के लिए मसनत सजा ले, तहदीस करने के लिए बैठ जाए, फतवा देने के लिए बैठ जाए, हलाल और हराम का फैसला करने के लिए बैठ जाए। भला कैसे रवा हो सकता है आज मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, कि कोई इस तरह की हरकत करे और इसकी जुरत करे, जसारत करे। हर एक को देखा जाता है कि वो सबसे आगे चल रहा है, मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों। और उसका फैसला कहां से होता है? उसका फैसला मीडिया करता है। उसके व्यूवर बहुत ज्यादा हैं, उसके सब्सक्राइबर बहुत ज्यादा हैं, उसके चैनल को इतने लोगों ने देखा, और लोग आज इश्तिहार निकाल निकाल करके दुनिया में फैलाते हैं, ये देखो 3 मिलियन मेरे सब्सक्राइबर हो गए, इतने करोड़ लोग मुझे देखने वाले हो गए, और आपसे गुजारिश है कि और ज्यादा तादाद बढ़ाइए और बढ़ाइए। मेरे भाइयों, मैं नहीं ज्यादा बात करना चाहता कि इसमें उनके मादी फवाइद क्या हैं। आजकल के वसाइल के जरिए से मादी भी इनकम होती है बहुत ज्यादा, जैसा कि बहुत मोतबर लोगों ने हमें इस सिलसिले में आगाह किया है कि इसमें कमाई भी बहुत ज्यादा है। इसीलिए हर आदमी सब्सक्राइब करने की भीख मांगता है, हर आदमी व्यू करने की, देखने की भीख मांगता है, यहां वहां शेयर करने, नशर करने की भीख मांगता है, यहां फॉलो कर लो, वहां, ये सब मादियत की बुनियाद पर भी इसे किया जाता है। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, तो कहने का मतलब यह है कि ये बड़ा खतरनाक मसला है। आज इसी वजह से इन सच्चे उलमा के अलावा जो मुतालिमीन हैं, मुतालिमीन के सिलसिले में अगर आप तफसील से देखना चाहें तो मेरे भाइयों, अब्दुर्रहमान, डॉक्टर अब्दुर्रहमान नाम सुना आपने होगा, जमतुल इमाम के उस्ताद हैं। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, उनकी किताब है, जमतुल इमाम के उस्ताद हैं, उनकी किताब है कवायद फित तआमुल मअल उलमा। अगर आप इसको पढ़ेंगे तो आपके सामने ये बातें खुल करके आ जाएंगी, सच्चे उलमा कौन है, उनका मकाम क्या है, उनकी हैसियत क्या है, और गैर उलमा जो अपने आप को उलमा जाहिर करने की कोशिश करते हैं और उलमा होने का दावा करते हैं और उस तरह का रवैया अख्तियार करते हैं, उनकी क्या हैसियत है। आज उलमा है उनके बिलमुकाबिल बहुत सारे कुर्रा हैं, बहुत ज़्यादा स्टडी कर लिया, बहुत ज़्यादा पढ़ लिया, तो वो भी अपने आप को उसी फहरिस्त में शामिल करने की कोशिश करते हैं। मेरे भाइयों, ऐसे उलमा के बिलमुकाबिल आज एक तबका उन लोगों का है जो सकाफत वालों का है, यानी मतलब कह लीजिए कि मुसक्कफीन का है, यानी उनके पास नॉलेज बहुत ज़्यादा है, स्टडी है, हर दूसरे मैदान के लोग हैं वो, लेकिन उनका सकाफा, उनका स्टडी, उनका मुताला बहुत ज़्यादा है और वो दुनिया बहुत कुछ देखे हुए हैं और दुनिया के मुख्तलिफ मयादीन से वो वाकिफ़ हैं। ऐसे लोग भी हैं, तो ऐसे लोग भी जो है वो अपना स्टेज सजाते हैं और आते हैं अपने आप को आलिम फाजिल ज़ाहिर करके, और मिसाल के तौर पर मेरे भाई फतवा दे रहा है, कोई तकरीर कर रहा है, कोई बयान कर रहा है, कोई उम्मत को मेरे भाई उनके दीनी मसाइल में गाइड कर रहा है, जबकि अभी वो इस काबिल नहीं है। अभी उसका हक ये है कि वो सीखे, बरसों सीखे, और यहाँ वहाँ से स्टडी करके नहीं, मुताला करके नहीं, मीडिया से नहीं, इंटरनेट से निकाल निकाल के नहीं, उलमा की निगरानी में, उलमा यानी जब तक उलमा उस्ताद नहीं होंगे, उस असातजा की निगरानी में मेरे भाइयों नहीं पढ़ेगा, नहीं सीखेगा, और उनकी गवाही नहीं होगी, तब तक इंसान को इल्म हासिल नहीं होगा। और मौका नहीं, वरना मैं आपको बताता कि कितने ऐसे लोग मैदान में आए माजी से लेकर के हाजिर तक, और किस तरह से उन्होंने खुद अपने आप का बेड़ा भी गर्क किया और उम्मत का भी बेड़ा गर्क किया। और हो सकता है मैं कुछ इशारा करूँगा गुफ्तगू के अखीर में इंशाल्लाह तबारक व तआला। ऐसे एक तबका इन लोगों का जो गैर उलमा है, उलमा नहीं है, उलमा यानी जो हमने तफसीलात आपको बताई हैं कि उलमा कौन कहलाए जाएंगे, जो दीन की शरीयत की गहरी बसीरत रखने वाले लोग हैं, उनके अलावा ऐसे लोगों में एक तबका उन लोगों का है जो खुतबा का तबका है, यानी जिनके पास बोलने का मलका है, जिनके पास चर्ब जबानी है, बोलते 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 उनकी जबानें बहुत ज़्यादा ज़रा तेज़ हो गई हैं और वो बड़ी आसानी के साथ लोगों को रिझा लेते हैं, लोगों को अपनी तरफ खींच लेते हैं। एक्शन बड़ा भारी है और तेवर बड़ा भारी है और बॉडी लैंग्वेज बड़ा ख़तरनाक है, जिसको आवाम बहुत ज़्यादा मकबूल, बहुत ज़्यादा पसंद करती है और आवाम की मकबूलियत उन्हें हासिल हो जाती है। तो याद रखो मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने भी बयान फरमाया था, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया था कि तुम जिस दौर में ज़िंदगी गुजार रहे हो, इस दौर के अंदर उलमा ज़्यादा हैं, खुतबा कम हैं। एक दौर आएगा जब खुतबा ज़्यादा होंगे, उलमा कम होंगे। अल उलमाउ कलील वल खुतबाउ कसीर,
खुतबा, बहुत खुतबा के माने क्या होते हैं, बहुत ज़्यादा बोलने वाला, बोल करके मुखातब करने में, बातचीत करने में, पेश करने में, अपनी गुफ्तगू रखने में बहुत ज़्यादा माहिर होंगे, एक्सपर्ट होंगे, ऐसे लोग आ जाएंगे। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, याद रखो, ना ये खुतबा उलमा हैं, ना ये मुसक्कफीन उलमा हैं, और ना ये कुर्रा बहुत ज़्यादा स्टडी करने वाले, और मतलब गहरा सकाफा स्टडी बहुत ज़्यादा है उनकी, बहुत कुछ दुनिया के नॉलेज है उनके पास, और उनका उनकी थियोरी और उनका दिमाग बहुत चलता है और लॉजिक बहुत गहरी है उनके पास, ना ये लोग उलमा, ये कोई भी उलमा की फहरिस्त में नहीं आ सकते हैं। इस सिलसिले में बड़ी तफसीलात हैं, याद रखें, याद रखें, इसका मौका नहीं है, वरना वो सारी बातें भी आपके सामने रखी जाती। अब मैं आपके सामने ये कहना चाहता हूँ, बताना ये चाहता हूँ, ये तो हो गई बात उलमा की कि उलमा सच्चे कौन है, सच्चे उलमा की पहचान क्या है, और ये सारी तफसीलात आपके सामने बयान कर दी गई। उसके बाद मैं आपके सामने ये बताना चाहता हूँ कि जो मुतालिमीन हैं, जो इल्म का दावा करते हैं, आलिम नहीं हैं, जो अपने आप को उलमा जाहिर करते हैं जबकि वो आलिम नहीं हैं, और अपने आप को बहुत ज़्यादा फ़ख्र मुबाहात के साथ लोगों के सामने पेश करते हैं क्योंकि उनके सामने मीडिया है, उनके पास मीडिया की ताकत है और ज़बान बहुत तेज़ हो गई है, ठीक है, बोलते बोलते तो किसी को भी बोलना आ जाता है मेरे भाई, इसका कोई एतबार नहीं है। उम्मत के यहाँ, उम्मत के उलमा की, उम्मत के उलमा की बिलमुकाबिल खुतबा होंगे, बोलने की मलका का मलका ज़्यादा होगा, बोलने की सलाहियत ज़्यादा होगी, लेकिन इल्मियत, इल्म की गहराई और बसीरत और तफक्कुह दीन का, इसमें वो खोखले होंगे। तो सिर्फ बोलने की सलाहियत और बोलने के मलके से, मेरे भाइयों याद रखना, किसी को आलिम नहीं माना जा सकता है। जैसा कि अल्लाह का कलाम, नबी का फरमान, उम्मत के उलमा की मुहक्किकीन की तसरीहात हमारे सामने हैं। मैं आपके सामने अब ये पहलू रखना चाहता हूँ कि ये तबका जो उलमा नहीं है बल्कि मुतालिमीन का तबका है, अपने आप को उलमा जाहिर करने का दावा करने का, ये मुद्दईयान इल्म का, इल्मी दावीदारी करने वालों का जो तबका है, इन लोगों का, इन लोगों का मसला उम्मत में बहुत पहले से ख़तरनाक रहा है। इनकी वजह से उम्मत को बहुत कुछ नुकसान पहुंचा है, उम्मत इसकी वजह से, इनकी वजह से मिसगाइड हुई है, इनकी वजह से उम्मत में बहुत कुछ गुमराहियां पैदा हुई हैं, बहुत कुछ उम्मत के अंदर खलल वाक़ हुआ है इनकी वजह से। मैं आपके सामने इमाम इब्नुल क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह की मशहूर किताब है मेरे भाइयों, जिसको अलकसीदतुन नूनिया के नाम से सब लोग जानते हैं, शरहुल काफ़ियत शाफ़ी वगैरह, बहरहाल फ़िरक़े नाजिया का अकीदा, इसके अंदर बहुत सारी बातें उन्होंने मतलब बातें बयान की हैं, और अकीदे और मनहज और जन्नत और जहन्नम और अकीदे अहले सुन्नत के सिलसिले में बहुत सारी बातें बयान की। उसमें उन्होंने, और ये किताब ज़ाहिर है कि कसीदा है, अशआर की शक्ल में ये किताब है, उसमें उन्होंने बहुत सारी बातें कही हैं। उस ज़िम्न में एक बात ये भी बयान फरमाई है कि ये लोग जो हैं, ये जो मुतालिमीन हैं, जो झूठे इल्म के दावेदार हैं, उलमा नहीं हैं, इल्म का झूठा, इल्म का इजहार करने वाले लोग हैं, उलमा नहीं हैं, और अपने आप को फ़ख्र वबाहात से उलमा की फहरिस्त में आने और डालने की कोशिश करते रहते हैं, और अवामी मकबूलियत के ज़रिए से अपने आप को बहुत ऊँचा बना लेते हैं, और फतवे देते हैं, मसले बयान करते हैं, और उम्मत के बड़े बड़े मसाइल में जहाँ बड़े बड़े उलमा खामोश रहते हैं वहाँ पर भी ये टिप्पणी करते हैं, और उम्मत के अवाम, उम्मत के उलमा और किबार उलमा को भी जाहिल और गलत ठहराने की भी जुरत करते हैं। इन लोगों से मैं बहुत परेशान हूँ। कहते हैं हदा व इन्नी बादु मुमतहन बे अरबात व कुल्लुहुम ज़ौ अफ़गानी फद्दुन गलीज़ुन जाहिलुन मुतमालिमुन ज़ख्मुल इमामती वासिउल अरदानी मुतफ़य्हिक़ुन मुतज़ल्लिउन बिल जहली ज़ू ज़लइन व ज़ू जलहिम मिनल इरफ़ानी। लंबी बात है, 4, 5, 6, 8 अशआर के अंदर है ये बात, मैं उसका तर्जमा आपके सामने कर देना चाहता हूँ। कहते हैं इमाम क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह, मैं चार किस्म के लोगों से बड़ी मुसीबत में गिरफ़्तार हूँ, चार किस्म के लोगों ने बड़ी आजमाइश में डाल रखा है उम्मत को। कहते हैं ये सब के सब सख्त कीना रखने वाले, बदज़बान, सख्त दिल, जाहिल, इल्म के झूठे दार, बड़ी पगड़ी वाले, बड़ी कुशादा आस्तीन वाले, डींगे मारने वाले, जहालत से लबरेज, कजरो और इल्म इरफान से कोरे हैं, उलूम शरीयत के अंदर कम माया यानी कम इल्म है, मगर शकूक व शुबहात और बेसरोपा बातों के ज़रिए से नफ़रत के बीज बोने वाले हैं, अपनी जहालत के सबब अल्लाह से अपने जुल्म की शिकायत ऐसे करते हैं जैसे जिस्मानी तकलीफ की शिकायत करते हों, ऐसे जाहिल नीम डॉक्टरों से जो सारी दुनिया को फतवे देते फिरते हैं, अल्लाह के कज़ा और कदर का हवाला देते हैं। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, इसके अंदर वो सारी बातें उन्होंने बयान कर दी हैं जो ये मुतालिमीन, आप देखें इमाम इब्नुल क़य्यिम की बात है, ये इमाम इब्नुल क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह 8वीं सदी हिजरी के आलिम हैं, 751 में ग़ालिबन इनकी वफ़ात हुई है, और आप देखें उस वक्त उन्होंने ये बात बयान फरमाई थी। आज का ये दौर अगर वो देखते तो भला क्या कहते, क्या सोचते, उलमा का तो कोई
जिक्र ही नहीं है। अहले इल्म को तो खातिर में नहीं लाया जाता है, सारा फैसला मीडिया का है, सारा फैसला अवाम का है, सारा फैसला यूट्यूब का है, सारा फैसला वेबसाइटों का है, सारा फैसला और सारा डिसीजन किसी के बड़े होने, आलिम होने, मुफ्ती होने का फैसला कहाँ से होता है? सोशल मीडिया फैसला करती है मेरे भाइयों। भला ये अवाम और ये मीडिया कब से किसी के आलिम होने की शहादत दे सकते हैं और कहाँ से इनका एतबार हो सकता है मेरे भाइयों? इसी बात का शिकवा करते हुए इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया था, इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह और ये भी मेरे भाइयों ये भी इमाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द हैं, बयान फरमाते हैं, कहते हैं फल अन यईश अल मुस्लिम अखरस अब कमा खैरु लहु मिन अन यमतली बातिनहु कलामन व फलसफा। एक मुसलमान गूंगा बहरा होकर के जिंदगी गुजारे, ये कहीं बेहतर है इस बात से कि वो अपनी मेरे भाइयों कलाम और फलसफा, सुभानअल्लाह, आप अपनी अकलानियत, अपनी लॉजिक, अपनी दानिश्वरी और अपनी जहनी दिमागी उपज की बुनियाद पर दीन और शरीयत के मसले में गुफ्तगू करने लगे। इससे कहीं बेहतर है कि आदमी गूंगा रहे, आदमी बहरा रहे, कोई बात ना करे। सुभानअल्लाह, किसके बारे में है ये बात? ये बात उन्हीं के बारे में है जो अपनी अक्ल की बुनियाद पर हर तरह की बातें करते हैं और हर चीज़ को लॉजिक पर लेकर के आते हैं। और नाराज़ नहीं होना, मैं इंशाअल्लाह तबारक व तआला अभी गुफ्तगू के आखिर में वो बातें भी चंद बतौर मिसाल आपको पेश करूँगा कि कैसे लोग कलाम और फ़लसफ़े की रोशनी में बातें करते हैं। हर जगह एक डॉक्टर है तो डॉक्टर वाला दिमाग इस्तेमाल करके शरीयत का फैसला कर देता है, हलाल हराम ठहरा देता है। एक इंजीनियर है वो इंजीनियरिंग की बात के लबो लहजे में और उसी जहनीत के साथ दीनों शरीयत की बात करना शुरू कर देता है। अजीब व गरीब बात है मेरे भाइयों। तो इस तरह से एक आदमी एडवोकेट वकील है और वकीलों को तो आप जानते हैं उन्हें कितना बातों को फिराने घुमाने का तरीका आता है, बेचारे उसी अंदाज में यानी उसी जहनीत के साथ वो शरीयत के मसले में भी फतवा देना शुरू कर देते हैं, हलाल और हराम की राहें निकालना शुरू कर देते हैं जिसकी शरीयत में कोई गुंजाइश नहीं होती। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, आइए हाफिज इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह, जिनका नाम सारी दुनिया जानती है, चोटी के इमाम और आलिम हैं और सैकड़ों किताबों के मुसन्निफ हैं, हाफिज इब्न हजर फरमाते हैं रहमतुल्लाह अलैह, कहते हैं इदा तकल्लमल मरू फी गैर फन्निही अता बिहादिहिल अजाइब, कहते हैं आदमी जब अपने फ़न के अलावा में बात करता है, अपने सब्जेक्ट के अलावा में बात करता है, अता बिहादिहिल अजाइब, तो ऐसी ही अजीब व गरीब चीज़ें लेकर के आता है। और वो अजाइब अगर आपको बयान करने के लिए हम शुरू कर दें तो ये मुहाजरा हमारे अहबाब ने बेंगलोर दुरूस के शबाब ने हमें कहा था कि ये मेरे ख्याल से शायद 50 मिनट तक चलेगा, मैं नहीं समझता कि शायद इतनी देर में ये वक्त ये बात पूरी हो पाएगी, लेकिन बहरहाल कोशिश करता हूँ मैं जो बातें कहना चाहता हूँ शायद कह लूँ, या इसी वक्त ज़्यादा भी हो जाए तो आप मुझे दरगुजर करेंगे और ये बातें इंशाल्लाह उम्मीद है कि आपके लिए मुफीद होंगी। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, अगर उन अजाइब की मिसालें आपको देना शुरू कर दें तो मुस्तकिल एक मौजू है कि इन मुतालिमीन ने मेरे भाइयों, जिनको उम्मत के उलमा ने दुखला कहा है, यानी सच्चे उलमा नहीं है, इल्म के रास्ते पर आकर के इल्म नहीं सीखा है बल्कि आउटसाइडर्स हैं, उल्म शरीयत नहीं सीखा, उल्म शरीयत नहीं पढ़ा, अरबी जबान नहीं पढ़ा, फ़िक़ नहीं पढ़ा, उसूल फ़िक़ नहीं पढ़ा, हदीस नहीं पढ़ा, तफसीर नहीं पढ़ा मेरे भाइयों, लुगत नहीं पढ़ा, बलागा नहीं पढ़ा और जर व तादील नहीं पढ़ा, तखरीज नहीं पढ़ा, वगैरह वगैरह, ये सारे उल्म शरीयत है, इसके बगैर कोई आलिम कैसे हो सकता है? मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, ये सब पढ़ा नहीं है लेकिन यहाँ वहाँ से स्टडी कर लिया है, जुब्बा कुब्बा लगा लिया और कोई किसी हुलिये में और लोग बस अपने आप को ऐसे पोज करते हैं जैसे लगता है कि उम्मत के सबसे बड़े हमदर्द यही लोग हैं। मेरे भाइयों, आपको गौर करना होगा, ये उलमा कहते हैं, चोटी के इमाम और आलिम जो हैं, मैं आपके सामने इब्न क़य्यिम, इमाम इब्न तैमिया, हाफिज़ ज़हबी, इमाम इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह की बात, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह की बात कर रहा हूँ मेरे भाइयों, और आगे और बहुत सारी बातें आनी हैं। इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, कहते हैं आदमी जब अपने फ़न के अलावा यानी अपने सब्जेक्ट के अलावा में बात करता है तो ऐसे ही अजीब व गरीब बातें लाता है। अगर वो अजीब व गरीब मिसालें मैं अगर आपको देना शुरू कर दूँ तो घंटों चले जाएंगे और फिर बहुत सारे नाम भी मेरे भाइयों बेनकाब हो जाएंगे, पर्दा खुल जाएगा और फिर रुसवाई के सिवा कुछ नहीं होगा। इसलिए उसूली बातें समझ लो और अल्लाह वास्ते इन उसूली बातों को समझ करके समझो कि कहाँ से इल्म हासिल करना चाहिए, कहाँ सोर्स है इल्म का, कौन हकदार है आलिम कहलाने का, और कहाँ से इल्म हासिल करेंगे तो आपकी दुनिया और आपकी आखिरत बनेगी, और कहाँ आप मेरे भाइयों कहाँ आप उलझ जाएंगे तो शायद आप अपनी नसीबे को इल्म के नसीबे को आप ज़ाय कर बैठे। ऐसे ही सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह, चोटी के इमाम और आलिम हैं मेरे भाइयों, कहते हैं उनसे पूछा गया सुनिए गौर से, उनसे पूछा गया कि जो शख्स अहलियत होने से पहले मजलिस लगा लेता है, मसनद लगा लेता है, स्टेज लगा लेता है और हदीसें बयान करने लगता है,
हदीस तहदीस की बात चल रही है, आप तदरीस कह लें, आप तालीम कह लें, आप दावत कह लें, आप खुतबा कह लें, आप खिताब कह लें, आप फतवा कह लें, ये सारे मैदान दावत और तालीम के हैं मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों। तो सुफयान सौरी से किसी ने पूछा रहमतुल्लाह अलैह से कि जो शख्स अहलियत से पहले यानी उस काबिल नहीं हुआ है अभी, मेरे भाइयों ये बात उलमा के बारे में हो रही है, लेकिन इस मकाम तक नहीं पहुँचे हैं कि वो अब इसके लायक हो चुके हों, उनके बारे में किसी ने पूछा कि क्या ख्याल है, तो उन्होंने क्या कहा, इज़ा कसुरल मल्लाहून गरीकतिस सफीना। मेरे भाइयों मेरे बुजुर्गों गौर से सुनो, क्या कहा, इज़ा कसुरल मल्लाहून गरीकतिस सफीना, अगर मल्लाह बहुत ज़्यादा हो जाएंगे तो सफीना डूब जाएगा। कश्ती को खेने वाला, कश्ती को चलाने वाला एक होता है जो उसकी सलाहियत रखता है, अहलियत रखता है, महारत रखता है, उसमें एक्सपर्ट होता है, तब वो कश्ती मेरे भाई को लंगर अंदाज होती है, साहिल तक पहुंचती है। लेकिन अगर एक से ज्यादा लोग मल्लाह बन जाएं और कश्ती को खेने की कोशिश करें तो नतीजा ये होगा कि कश्ती मंजिल तक नहीं पहुंचेगी, लंगर अंदाज नहीं होगी, साहिल तक नहीं पहुंचेगी, नतीजा ये होगा कि डूब जाएगी। यही हो रहा है, ना अहलों ने कश्ती को खेने की कोशिश कर दिया है और नाअहल बड़ी तादाद में कश्ती को चलाने, कश्ती को खेने की कोशिश कर रहे हैं, बल्कि उसमें कूद पड़े हैं और हर आदमी सोचता है कि मैं घसीट करके जहां चाहूं लेकर के चले जाऊं। मेरे भाइयों जो उसके सच्चे खेवैये हैं, जो उसको चलाने वाले हैं, सच्चे मल्लाह जो हैं उसके, उन्हीं के हवाले कश्ती को रहने दो, वरना अंजाम बहुत बुरा हो जाएगा। इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने ऐसे ही मुतालिमीन से, आउटसाइडर्स से, गैर उलमा से, जो सच्चे उलमा नहीं हैं लेकिन इल्म का दावा और इल्म का इजहार करते हैं, ऐसे लोगों के बारे में इमाम हसन बसरी ने कहा था, सुभान अल्लाह, आप सोचिए पहली दूसरी सदी हिजरी की बात है, उन्होंने कहा था, अल्लाहुम्मा नश्कु इलैका हादल गुसा, अल्लाह हम तुझसे इस खसो खाशाक, इन कूड़े करकट का शिकवा करते हैं। ये कूड़े करकट हैं, ये खसो खाशाक हैं, ये इन्होंने उम्मत को ख़राब कर रखा है, उम्मत को मिसगाइड कर रखा है, इनसे हमें, इनके बारे में है अल्लाह हम तुझसे शिकवा करते हैं कि इनसे बचाए उम्मत को, आखिर उन्होंने किस तरह से उम्मत को गुमराह कर रखा है। ये है मेरे भाइयों मेरे बुजुर्गों। इसी तरह से इमाम शोबा मेरे भाइयों चोटी के इमाम और कुतुब सित्ता के मुहदिसीन के उस्ताद हैं, वो कहते हैं मेरे भाइयों बयान करते हैं कि मुझसे इब्ने औन ने पूछा, इब्ने औन ने मुझसे कहा, ए अबू बस्ताम, अबू बस्ताम यही इमाम शोबा इब्ने हज्जाज की कुन्नियत है, उन्होंने पूछा, लोगों ने पूछा मुझसे कि ये लोग जो हदीसें बयान करते हैं, बैठ जाते हैं और जानते नहीं कि क्या सही है क्या गलत है और क्या क्या सच है क्या झूठ है, और बयान करना शुरू कर देते हैं, अभी उनके उन्हें उसकी अहलियत नहीं होती है, आखिर ऐसा क्यों करते हैं, इसके पीछे वजह क्या, राज क्या है कि अभी उसका अहल नहीं है और चलाया बयान करने के लिए, सजा लिया स्टेज, बना लिया दस्तर, बना लिया अपने लिए स्टेज और मसनत सजा लिया, ऐसा क्यों करते हैं। तो इमाम शोबा बिन हज्जाज अबू बस्ताम रहमतुल्लाह अलैह ने क्या कहा, युरीदून अन युअज़्ज़मू बिज़ालिक, इनकी चाहत ये होती है, इसके पीछे इनका मकसद ये होता है, इंटेंशन ये होता है कि ऐसा करेंगे तो इन्हें लोग बड़ा मान लेंगे, अपने आप को बड़ा मनवाने के लिए, अपनी ताज़ीम करवाने के लिए, अपने आप को ऊँचा साबित करने के लिए वो ऐसा करते हैं, ये मकसद है इसके पीछे, सुभान अल्लाह। अच्छा, और मैं इस बात को मुअक्कद करता हूँ, इमाम इब्ने हज़्म को आप जानते हैं ना, इमाम इब्ने हज़्म चोटी के इमाम और आलिम, मेरे भाइयों बयान करते हैं, कहते हैं, और गौर से इस बात को सुन लो, गौर से सुनो, अपनी किताब अल अखलाक व सीयर में बयान फरमाते हैं, कहते हैं, ला फताअ अल उलूम व अहलिहा अदरु मिन अदखलाई फिहा व हुम मिन गैर अहलिहा फइन्नहुम यजहलून व यज़ुन्नून अन्नहुम यअलमून व युफ्सिदून व युक़द्दिरून अन्नहुम युस्लिहून। कहते हैं, उलूम व फ़नून और अहले इल्म पर कोई भी आफत व मुसीबत उसमें घुसपैठ करने वालों से ज़्यादा नुकसानदेह नहीं है, कोई भी इल्म हो, कोई भी फ़न हो, या किसी भी फ़न के इल्म और उलमा हों, उनके लिए सबसे बड़ी मुसीबत अगर कोई है तो उन घुसपैठियों की वजह से है, जो उसके अहल नहीं है, उस मैदान के नहीं हैं, लेकिन वो उसमें से बाहर से आकर के घुस गए हैं। ऐसे लोग जो अहले इल्म में से नहीं होते बल्कि जाहिल होते हैं, मगर अपने आप को आलिम समझते हैं और फसाद बर्पा करते हैं और लोगों को बताना चाहते हैं कि वो इस्लाह कर रहे हैं। मेरे भाइयों बहुत वाज़ेह सी बात है, यही है दुखला, दुखला दखील की जमा है, दखील के माने होते हैं बाहर से दाखिल हो जाने वाला, घुसपैठ करने वाला, जो मैदान का, अलग मैदान का लेकिन यहाँ घुस गया। उसकी मिसाल आप दीन के इल्म के अलावा कहीं भी ले सकते हैं मेरे भाइयों, इंजीनियर्स में
इंजीनियर्स, इंजीनियरिंग का एक मैदान है। अब कोई गैर इंजीनियर ना अहल, जिसकी कोई नॉलेज ना हो, मामूली थोड़ी बहुत जानकारी हो, वो आकर के इंजीनियरों के बीच में घुसपैठ करे, तो बताइए कि इंजीनियरिंग का जो मैदान है उसमें बेड़ा गर्क करेगा कि नहीं करेगा। तबीब है एक आदमी, डॉक्टर है, डॉक्टरों का एक इल्म है, 10 साल 5 साल 20 साल पढ़ने से हासिल होता है, एक आदमी घुसपैठ करता है, आलिम डॉक्टर नहीं है, तिब्ब का इल्म नहीं है उसके पास, लेकिन वो दाखिल होता है उसके अंदर और अपने आप को डॉक्टर साबित करता है, बताइए वो बेड़ा गर्क करेगा कि नहीं करेगा। जान के लिए खतरा है, वो इमारतों के लिए खतरा है। इसीलिए हर मैदान के अंदर ये बात समझने में आसानी है। तो मेरे भाइयों, अगर हर मैदान में खतरनाक है तो बताइए दीन और अकीदे के मसले में ये मामला कितना खतरनाक और संगीन है। इसीलिए कहते हैं कि किसी भी इल्म और अहले इल्म के सिलसिले में सबसे बड़ा फसाद अगर कहीं से आया है और आफत सबसे बड़ी अगर कहीं से आती है तो दुखला की वजह से आती, आउटसाइडर्स, बाहर के लोग जो दूसरे फील्ड के और उसके अंदर घुसपैठ करते हैं और ये साबित करते हैं कि हम बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, हालांकि वो फसाद फैलाते हैं। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, इस तरह की बहुत सारी बातें हैं। मेरे सामने जो मजमून मैंने तैयार किया था आपके सामने पेश करने के लिए, उसमें इमाम शातबी की बातें हैं और ऐसे ही अबू अमर इब्नुल आला अल बसरी की बातें, बहुत सारी बातें हैं मेरे भाइयों। और मैं आपको बता दूं, अबू अमर इब्नुल आला अल बसरी रहमतुल्लाहि अलैह जो मदीने के 7 कुर्रा में से हैं मेरे भाइयों, वो बयान फरमाते हैं, देखिए चोटी के इमाम और आलिम हैं, और कहते हैं उम्मत के सलफ जो उलमा गुजरे हैं, उम्मत के सलफ उलमा जो गुजरे हैं, उनके बीच में हमारी हैसियत कैसी है, जैसे बड़े बड़े खजूरों के लंबे लंबे दरख्त हों और उनकी जड़ के पास जो छोटी छोटी घासें उगी रहती हैं ना, उसी तरह हमारी हैसियत है। सुभान अल्लाह, आप देखिए ये इमाम हैं, कुर्राए सबा में से हैं, उसके बावजूद ये आलम है उनका कि वो कहते हैं कि हमारे उम्मत के जो सलफ उलमा गुजरे हैं, यानी सहाबा गुजरे हैं, बड़े बड़े उलमा जो गुजरे हैं, उनके बिलमुकाबिल हमारी जो हैसियत है वो ऐसे है जैसे वो बड़े बड़े खजूरों के दरख्त हों और हम खजूरों के दरख्त के नीचे नीचे जहां हम पैर चलते हैं चप्पल और जूतों में, कहते हैं वहां छोटी छोटी घास उगी रहती है ना, हमारी हैसियत वैसी ही है। ये हालत थी मेरे भाइयों। और आज आलम यह है कि ये घुसपैठिए, ये दुखला, ये गैर उलमा, ये इल्म के दावेदार और इल्म अपने आप को आलिम जाहिर करने वाले, ये ऐसे अपने आप को बावर करते हैं जैसे लगता है कि सारे उम्मत के उलमा नाकारे हैं, उनकी कोई हैसियत नहीं है और सबसे बड़ा काम उम्मत की रहनुमाई का हम कर रहे हैं। अफसोसनाक बात है। और एक बात और अर्ज कर दूं मैं आपके सामने, ये जो ब्रदर्स हैं मेरे भाइयों, जिनको आमतौर पर ब्रदर फलां ब्रदर फलां ब्रदर फलां लिखा रहता है और ये वही काम करते हैं, लेकिन उनके पास उलूम शरीयत का इल्म नहीं होता, बल्कि बुनियादी तौर पर अभी जबान भी सही से नहीं जानते हैं वो, बल्कि बहुत सारे लोग तो कुरान भी सही से नहीं पढ़ सकते मेरे भाइयों, और उसकी मिसालें मेरे सामने हैं। मैंने कहा कि अगर मैं अजाइब की मिसाल दूंगा तो घंटों उसमें चले जाएंगे, लेकिन आज जाने देते हैं, सिर्फ इशारा करूंगा मैं हो सकता है कुछ बातों का, और बातें इंशाल्लाह तबारक तआला मैं तकरीबन ख़त्म करने के करीब हूँ, ये तकरीबन शिबह इख्तिताम पर मैं चल रहा हूँ। मैं ये कह रहा था कि बहुत सारे लोग क्या कहते हैं कि उनसे समझाया जाए, भाई आपको तो इल्म हासिल करना चाहिए, आपने स्टेज सजा लिया, आप ये गलत फतवे दे रहे हैं, गलत मसाइल बयान कर रहे हैं, उम्मत को मिसगाइड कर रहे हैं, आपको किसने हक दिया? तो कहते हैं क्या करें, उम्मत के उलमा काम नहीं कर रहे हैं, उम्मत के उलमा काम नहीं कर रहे, उम्मत के उलमा कैसे काम नहीं करेंगे? उम्मत के उलमा को अल्लाह तबारक व ताला ने इस उम्मत की रहनुमाई के लिए जमानत दी हुई है, उलमा से ये दीन, ये दुनिया कभी खाली नहीं रहेगी। अल्हम्दुलिल्लाह उलमा काम कर रहे हैं, तुमको लगता है कि तुम जो काम करते हो वही काम है और उलमा जो काम कर रहे हैं उसकी कोई हैसियत नहीं है, तो काम कर रहे हैं उलमा, तुमने उनके काम को नीचा दिखाने की कोशिश की है और अपने काम को पॉपुलर करने की कोशिश की है, ये तुम्हारा हथकंडा है ये। और फिर फर्ज कर लो कि उलमा काम नहीं कर रहे हैं, तो किसने आपको इजाजत दी कि उलमा काम नहीं करेंगे तो जोहला काम करेंगे? किसने कहा भाई आपको, आपको किसने हक दिया कि जोहला काम करेंगे? काम तो उलमा ही को करना है, नहीं करेंगे वो गुनहगार होंगे, अल्लाह के यहां बासपुरस होगी उनकी, उन्हें सजा होगी, लेकिन तुमको किसने हक दिया कि उलमा नहीं करेंगे तो जोहला काम करेंगे? मेरे भाई अल्लाह के नबी ने फरमाया था कुर्ब क़यामत ऐसा होगा कि अल्लाह तबारक व तआला उलमा की मौत करते करते उलमा को उठा लेगा, उनकी मौतें हो जाएंगी और बड़ी तादाद में उलमा उठ जाएंगे, जोहला बाकी बचेंगे। लोग, ये आवाम जा करके जोहला से मसाइल पूछेंगे, वो फतवे देंगे, दल्लू अवल्लू, वो खुद भी गुमराह होंगे, दूसरों को भी गुमराह करेंगे, तो क्या ये बेड़ा उठाने की कोशिश कर रहे हैं ये लोग? सबसे पहली बात तो ये झूठ है कि उलमा काम नहीं करते, उलमा काम करते हैं, आपको दिखाई ना दे तो ऐसे देख लो कि जो तुम पढ़ करके मीडिया पर यहां वहां से आते हो, वेबसाइटों पर जो निकाल करके मजमून की स्टडी करके आते हो उर्दू और अंग्रेजी और फला में, और जिसको ला करके मिंबर पर स्टेज पर खड़े होकर के मीडिया के सामने अपने आप को अल्लामा जाहिर करते हो और अपने आप को फतवा देने वाला साबित करते हो और आवाम को रिझाते हो, मकबूल बनाते हो उनके बीच में,
वो मजमून जो तुमने लिया है ना कहीं से, वो उम्मत के उलमा का लिखा हुआ मजमून है, उन्हीं की तहरीर है, उन्हीं की कुर्बानियां हैं, और तुम कहते हो कि उलमा काम नहीं करते। अगर उलमा काम ना करते तो तुम्हें अल्लाह की कसम है कहीं से भी मटेरियल नहीं मिलता, इल्म का कोई मजमून आपको हासिल नहीं होता। इसलिए अल्लाह वास्ते ये मजीद जुरत न करो कि उलमा पर इल्ज़ाम धरो कि उलमा काम नहीं करते। तो एक तो ये झूठ है, उलमा अपना काम कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, उसकी जिम्मेदारी वो ज़्यादा समझते हैं कि उनको काम कैसे करना चाहिए। फिर अगर फ़र्ज़ करो कि अगर नहीं करते हैं तो आपको किसने हक दिया, किस कुरान ने, किस सुन्नत ने, किस सलफ़ के मौक़िफ़ ने कि उलमा अगर काम नहीं करेंगे तो जुहला काम करेंगे। सुभान अल्लाह, अजीब है, उज़्रे गुनाह बदतरस गुनाह, ये रवैया, ये जुरत। आज ये लोग जिसको देखो ये कहता है क्या करें, उलमा काम नहीं करते इसलिए हमको करना पड़ रहा है। अल्लाह वास्ते आप उम्मत का बेड़ा गरक मत करें, एहसान न करें उम्मत के ऊपर, आपको अभी हक नहीं पहुंचता कि आप काम करें। और मैंने कहा अजाइब बयान करूंगा तो दांत खट्टे हो जाएंगे मेरे भाइयों, फिरिस्त है लंबी उन अजाइब की जो इन मुतालिमीन ने, गैर उलमा ने बेड़ा गरक किया हुआ है, जिनके पास तजरबी जबान का इल्म है, ना कुरान पढ़ना जानते हैं, ना उलूम शरीयत का इल्म है। मेरे भाइयों पढ़ो, मैं ये नहीं कहता कि जो मदारिस ही से इल्म हासिल करेंगे तो इल्म हासिल होगा, इसमें तो कोई शक नहीं है कि सरचश्मा मदारिस का ही है, इदारों का ही है, जामियात का ही है, वहीं से इल्म शरीयत हासिल होगा। लेकिन अल्लाह अगर किसी को तौफीक दे कि वो ऐसे भी इल्म हासिल करे तो अल्हम्दुलिल्लाह, उलमा से इल्म हासिल करो, उलमा से हदीस का इल्म, उलमा से फिक्र का इल्म, उलमा से शरीयत का, शरीयत के दीगर तफसीर का, उलूम तफसीर का, उसूल हदीस का, जरो तादील का, तखरीज का, फतवे का, दावत का, सारे उलूम अल्हम्दुलिल्लाह उम्मत के उलमा से हासिल करो, कहीं भी हासिल करो, मसाजिद में हासिल करो और हलकात दर्स में इल्म हासिल करो, कोई मसला नहीं है। लेकिन इल्म होना ज़रूरी है, उसके बगैर आपको हक नहीं पहुंचता कि किसी भी हीले बहाने से आप निकल करके उम्मत को मिसगाइड करना शुरू कर दें और अपने आप को मुफ्ती और अपने आप को आलिम और अपने आप को मुहक्किक साबित करना शुरू कर दें। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, ये बात समझने की है। और इसीलिए ये मुझे, मेरे भाइयों, मैं एक तालिबे इल्म हूं, एक बच्चा हूं, लेकिन मुझे इस बात पर गुस्सा आता है और मुझे गैरत आती है कि इस तरह से दीन का तियां पाचा किया जा रहा है, बेड़ा गरक किया जा रहा है। ऐसे ऐसे फतावे, ऐसे ऐसी बातें, अल्लाह की कसम है, हैरान हो जाए एक आलिम सुन करके, सोच करके। आप देखते हैं सलफ से खलफ तक कैसी हालत बन गई है। और जिसको तफसील से पढ़ना हो और अल्लाह तौफीक दे तो उम्मत के एक बहुत बड़े मोहसिन मेरे भाइयों डॉक्टर अल्लामा बकर बिन अब्दुल्ला अबू जैद रहमतुल्लाह अलैह ने एक किताब छोटी सी हवाले कलम की थी जिसका नाम है अत्तालुम व असरहु अलल फिक्र वल किताब। तालुम यानी यही इल्मी दावेदारी, इल्म का इजहार, इल्म पर गुरूर फ़ख्र, और जबकि आलिम नहीं है वो, इसका असर फिक्र के ऊपर और तहरीर के ऊपर क्या पड़ता है उसका मुताला कर लो, इंशाल्लाह आपको समझ में आ जाएगा। अपनी किताब के अंदर वो लिखते हैं, वो कहते हैं कि मुतालिमीन जो हैं, ये जो झूठे दावेदार हैं, उलमा नहीं है सच्चे, ये उलमा इल्मी मैदानों में बरसरे पैकार हैं, ये सबसे आगे आगे हैं। और आज मीडिया का दौर है, मीडिया का दौर है, शोहरत का दौर है, पब्लिसिटी का दौर है, आदमी जिस तरह से चाहे अपने आप को पॉपुलर कर ले। मेरे भाइयों कहते हैं इनके पास सिर्फ कलम दवात के सिवा कोई हथियार नहीं है, कलम दवात के सिवा कोई हथियार नहीं है। ये उस्ताद के बगैर कागजात और सहीफों से इल्म हासिल करने वाले, इल्मी दावेदारी करने वाले लोग हैं। हर वो शख्स जो इल्म का दावेदार हो, इल्म जाहिर करने वाला हो और आलिम नहीं हो, एक अजियतनाक शख्सियत है। ऐसे लोगों से हर दौर और हर जमाने में सलफ से खलफ तक किए जाने वाले जो हालात हैं, जो शिकवे हैं, वो अल्हम्दुलिल्लाह बहरहाल मेरे भाइयों बिखरे पड़े हुए हैं और उम्मत उससे, उम्मत उन्हें जूझती रही है, उम्मत उन्हें झेलती रही है, उनकी शिकायत बराबर जाहिर है। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, बात लंबी ना हो जाए, मैं बात इंशाअल्लाह तबारक व तआला मुख्तसर करना चाहता हूँ। मैं आपको एक बात और बता दूँ, यहाँ पर उम्मत के उन चोटी के उलमा की जिम्मेदारी भी है, उम्मत के उलमा की जिम्मेदारी है मेरे भाइयों। और इन मुतालिमीन के खिलाफ जो उनकी गुमराहियाँ हैं, उनकी जलालतें हैं, उनके हफवात हैं, उनके तुर्रहात हैं, बकवास हैं, इन सब को उम्मत के सामने आश्कारा करना भी ज़रूरी है। उसके शवाहिद और उसकी मिसालें हमारे सामने अल्हम्दुलिल्लाह सलफ की तहरीरों के अंदर, सलफ की जिंदगियों के अंदर मिलती हैं, मौजूद हैं। ये ज़रूरी है हमारे लिए, अगर ऐसा नहीं किया जाएगा उम्मत की खैरख्वाही का फरीज़ा फौत हो जाएगा। और ये जिम्मेदारी सिर्फ उलमा की है मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों। तो बात समझने की है, मैं आपको बता दूँ, ये भी एक बात याद रखें, अगर उलमा
इस मामले में अगर आगे ना बढ़े और इन लोगों को लगाम न दिया, इनकी बकवासों को का पर्दाफाश नहीं किया, तो ये फिर मजीद उम्मत की गुमराही के सबब बनेंगे। और मैं समझता हूँ कि जो इस हद तक ये मामला तजावुज़ कर चुका है, आगे बढ़ चुका है, और ये मुतालिमीन, ये इल्म के झूठे दावेदार और अपने आप को आलिम जाहिर करने वाले स्टेज बना बना करके जो दुनिया के अंदर अपने आप को बहुत ज़्यादा पॉपुलर कर रहे हैं और अंट संट उल्टे सीधे फतवे बयान कर रहे हैं, मेरे भाइयों, इसको जो बढ़ावा मिला है, इसको जो चलन मिला है और इसकी जो शोहरत हो गई है, इसके पीछे कहीं ना कहीं उम्मत की कोताही भी है, उम्मत के उलमा की, कि वो नज़रअंदाज करते हैं, नज़रअंदाज करते हैं। और मैं आपको बताऊं मेरे भाइयों, नज़रअंदाज करते हैं, और बहुत सारे उलमा इस मामले में नरमी का शिकार हैं, तसाहुल का शिकार हैं। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, बस दे दिया, तस्किया कर दिया और बयान कर दिया, तौसिया लिख करके दे दिया और रिकमेंड कर दिया, वीडियो बना करके बोल दिया, ये बड़े अच्छे हैं, फला है, ढिका। ये अमानत है मेरे भाइयों, अमानत है। इसमें अपनी जिम्मेदारी को समझना जरूरी है, इस अमानत को किसी भी तरीके से खयानत से बचाना जरूरी है। जो जिसका अहल है उसको वही हक दिया जाए। अगर उलमा को उनके मकाम से हटा दिया गया और जुहला को उलमा के मकाम पर बिठा दिया गया, इस दुनिया में उम्मत के अंदर अगर कोई खयानत का सबसे बड़ा नमूना हो सकता है तो इसके अलावा कुछ नहीं हो सकता है मेरे भाइयों। तो समझने की जरूरत है। अच्छा, फिर मैं आपको बताऊं मेरे भाइयों के उम्मत के उलमा की जिम्मेदारी बनती है कि वो उसको उस सिलसिले में लोगों की आगाही करें, उनको भी आगाह करें। और अगर उनका शर, उनका फसाद फैल चुका है मीडिया के ऊपर, क्योंकि ये मुतालिमीन, ये इल्म के दावेदार जो उलमा नहीं है, ये आम तौर पर अपना मजमून, अपना मटेरियल बिला किसी से पूछे हुए, बिला किसी से राय लिए हुए, बिला किसी से समझे हुए, बस उसे यूं ही नशर कर देते हैं और बड़े धड़ल्ले से बयान करते हैं, पूरे यकीन के साथ बयान करते हैं। ऐसा लगता है कि उम्मत को बहुत बड़ी नेमत देने जा रहे हैं, जिससे उम्मत के लोग महरूम हैं, उलमा ने इन्हें नहीं दे रखा है, और माशाल्लाह ये उसका फरीजा अंजाम देने जा रहे हैं। इस तरह से पेश करते हैं मेरे भाइयों। तो ये सब आम करना ज़रूरी है। ये इनको भी रास्ता दिखाया जाए, इनको भी रहनुमाई की जाए। और दूसरी चीज़, जब वो शर, वो फसाद, वो गुमराही अगर मीडिया में आम हो चुकी है, तो मीडिया के दोष पर उसको आवाम के बीच में आम करके उस गुमराही को दूर किया जाना चाहिए। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसमें अगर कोताही की गई तो फिर आवाम के अंदर जो गुमराही फैल चुकी है वो गुमराही ख़त्म नहीं होगी मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों। अच्छा, फिर आप देखिए, आप एक चीज़ और देखिए, एक बात और समझ लें कि ये जो मुतालिमीन है ना, ये जब इनसे कोई कहता है कि भाई आप लोग ऐसा क्यों फतवा देते हैं, तो कहते हैं फतवा नहीं देते, अल्हम्दुलिल्लाह हम ऐसी जरूरत नहीं कर सकते, बल्कि हम तो उम्मत के फतवे, उम्मत के उलमा के जो फतवे हैं, हम सलफ़ के फतवे को लेते हैं और उसे आवाम के सामने पेश कर देते हैं। एक बात तो मैं आपको बता दूं कि उम्मत के फतवे को समझने के लिए भी इल्म की ज़रूरत है, उलमा के फतवे समझने के लिए उलमा को ज़रूरत है। उलमा जो नहीं होंगे वो भी फतवों को समझ नहीं सकते हैं मेरे भाइयों। आप क्या समझते हैं कि इतना आसान है? कौन सा मौकिफ़ है, किस वक्त पूछा गया, पस मंज़र क्या था, सियाक क्या था, ये सवाल जब किया गया तो किसके बारे में किया गया, वहाँ से कोई चीज़ कोट करके हम कहीं फतवा दे दें, ये फतवे के उसूलों के भी ख़िलाफ़ है। और फतवे के लफ्ज़ को, फतवे की ताबीरात को समझना भी, और अल्फाज और मानी को समझना भी, ये आवाम का काम नहीं है। तर्जमे से बातें बदल सकती हैं, इसलिए मुमकिन नहीं है कि आलिम के अलावा गैर आलिम हर फतवे को समझ भी ले। एक बात, दूसरी बात यह है कि ये बात भी गलत है, 100% दुरुस्त नहीं है। बहुत सारे फतवे इन मुतालिमीन ने, इल्म के झूठे दावेदारों ने, इन ब्रदर्स ने, और इन झूठे इल्म का अपने आप को आलिम जाहिर करने वाले मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, अपने फतवे देते हैं, धड़ल्ले से अपने फतवे जड़ते हैं। ये उसकी बहुत सारी मिसालें मौजूद हैं। मैं कहता हूं जो फतवे इन्होंने दे दिए हैं उसका सबूत पेश कर दें कि उम्मत में किस आलिम ने ये फतवा दिया है, जिस फतवे के बारे में तुम कहते हो कि हम इसको नकल कर रहे हैं, हम खुद फतवा नहीं दे रहे हैं, नहीं पेश कर सकते मेरे भाइयों। तो बहरहाल, एक बात तो ये है कि ये जो मुतालिमीन है ना, ये मुतालिमीन बहुत जल्दी इनका पर्दाफाश भी हो जाता है, ये बेनकाब भी हो जाते हैं, और ख़ासतौर पर जैसे ये मीडिया के दोष पर पॉपुलर जल्दी होते हैं, ऐसे अगर ऐसे इनकी नकाब कुशाई की जाए और इनका ताकुब किया जाए, तदारुक किया जाए, तो बहुत जल्दी ये बेनकाब भी हो जाते हैं और इनकी फजीहतें भी बाहर आ जाती हैं मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों। जाहिर सी बात है, मन तहल्ला बिगैरी मा हुआ फीही फज़हतु शवाहिदुल इम्तिहानी। जो भी आदमी अपने आप को किसी ऐसी से आरास्ता करता है जो उसमें नहीं पाई जाती हैं, बहुत जल्दी जब इम्तिहान का टाइम आता है तो वो रुस्वा हो जाते हैं, दलीलों से वो रुस्वा हो जाते हैं मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों। इसलिए इमाम कतादा रहमतुल्लाह ने कहा था, मन हद्दस कबल हीनही इफ्तदह फी हीनही, जो वक्त से पहले हदीस बयान करता है, वक्त से पहले तकरीर करता है, वक्त से पहले फतवे देता है, वक्त से पहले
मतलब खिताब करता है, खुतबा देता है, तर्स देता है, दावत का काम करता है, वक्त से पहले, अहलियत से पहले, इफ्तादा हाफिज ही नहीं, वो उसी वक्त रुस्वा हो जाता है। वक्त से पहले करोगे उसी वक्त रुस्वा हो जाओ, इसलिए इससे बचना ज़रूरी है मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों। तो बहरहाल मैं ये कह रहा था कि उलमा की जिम्मेदारी है, और उलमा ने सलफ़ के उलमा ने ऐसे लोगों का तदारुक किया है, ताकुब किया है, और उन्हें सरे राह रुस्वा भी किया है। क्यों? आप कहेंगे कि ये कौन सा अदब है। अच्छा, ये भी होता है मेरे भाइयों, जब कोई ये मुतालिम जब कोई बात फैला देता है, ओल फोल फतवे दे देता है, गलत सलत बातें फैला देता है, अब मीडिया पर फैला हुआ है, फेसबुक पर है, व्हाट्सअप पर है, और मतलब ट्विटर है, ये वगैरह वगैरह जो सोशल साइट है, इसमें जब वो चीज़ें फैल जाती हैं, उसके बाद कोई आलिम, कोई तालिबे इल्म उसका जवाब दे देता है, उस पर कोई नकद कर देता है, तो ये बिलबिलाना शुरू हो जाते हैं, और इन्होंने अपने हवारी मवारी जो बना रखे हैं बिलबिलाने लगते हैं, और कहते हैं उलमा हो करके इस तरह से तो मीडिया के सामने रुस्वा नहीं करना चाहिए, मीडिया पर जलील नहीं करना चाहिए, आपको नसीहत करनी है तो आप तन्हाई में नसीहत कीजिए। मेरे भाइयों, सही है, तन्हाई में नसीहत करना चाहिए, नसीहत तो तन्हाई में करनी चाहिए, लेकिन ये गंदगी जो गलत फतवा उम्मत के दरमियान उसने फैला दिया है, क्या उसको तन्हाई में फ़ोन करने से फतवा हल होगा, मसला हल होगा, वो फतवा बदलेगा? जहरे की फतवा नहीं बदलेगा। इसलिए वो गंदगी जितना दूर तक फैली है, उतनी दूर तक उस गंदगी की इस्लाह करनी ज़रूरी है, और ये भी आगाह करना ज़रूरी है कि ये गंदगी फैलाने वाला, ये गलत फतवा देने वाला, गलत मसला बयान करने वाला फला है, इसलिए उससे चाहिए कि लोग भी चौकन्ना रहें और उसकी भी आँख खुले कि मैंने बगैर तहकीक के मनमानी कुछ भी काम कर दिया है, ये मेरे लिए जायज़ नहीं है, मैंने जुर्म किया है, अपने आप पर जुल्म पहले किया है, उम्मत पर जुल्म बाद में किया है, इसलिए उसे चाहिए कि वो चौकन्ना रहे। इसलिए मेरे भाइयों याद रखें, इसमें कोई परेशानी की बात नहीं है, उलमा को बहुत अच्छी तरह मालूम है कि किस चीज़ में नसीहत तन्हाई में करनी है और कहाँ लोगों के सामने बयान करना है, ये बहुत अच्छी तरह से अहले इल्म को मालूम है। और मैं कहता हूँ कोई गलती कर रहा हो अगर कहीं कि ज़ाती चीज़ को फैलाता हो तो बिल्कुल गलत है, इसमें कोई शक नहीं है, ज़ाती चीज़ों को ज़ाती तक ही रखना चाहिए, लेकिन जो चीज़ जुगुम रही आवाम में फैल चुकी है मेरे भाइयों, उसकी इसलाह आवाम में करनी होगी, तन्हाई में तो फ़ोन करने से मसला हल नहीं होगा। इसलिए यहाँ भी इनकार मुनकर के बारे में खलत मलत न करो मेरे भाइयों, अल्लाह वास्ते बातों को समझो। मैं एक मिसाल पेश करना चाहता हूँ, अहमद बिन अली अल आबार रहमतुल्लाह अलैह बयान करते हैं, मैं एक वाक़ सलफ़ का जिक्र करता हूँ, आप देखिए कैसे इस तरह के मुतालिमीन और झूठे इल्म के दावेदार जो अवाम के अंदर अपना मकाम बनाना चाहते हैं, और जुब्बे कुब्बे और हुलिये और लिबास और ड्रेस और टाई और कोट पैंट और कोई जुब्बा और कोई मिशला लगा करके, कोई गुतरा लगा करके, कोई पगड़ी बांध कर के चला आता है, और हैं लोग अलग अलग मैदानों के, उलमा नहीं हैं, उलमा नहीं है, जुब्बे बदलने से कुछ नहीं होता, हुलिया तब्दील करने से कोई आलिम नहीं होता। मेरे भाइयों इल्म तो वो जौहर है जो किताब व सुन्नत के मोतियों की शक्ल में मेरे भाइयों मिलता है, और उसके लिए बरसों जानवे तलम्मुज बड़े बड़े उलमा के सामने तय करना पड़ता है, तब जाकर के कहीं इल्म का एक गोशा और एक हिस्सा हासिल होता है किसी आदमी को। इस सिलसिले में अगर आप जानना चाहें इल्म और तलबे इल्म के बारे में, तो डॉक्टर अब्दुल्ला बिन बकर बिन अब्दुल्ला अबू जैद रहमतुल्लाह अलैह का एक और रिसाला है जिसका नाम है हिलियतु तालिबिल इल्म, तालिबे इल्म का जेवर। इस किताब के अंदर भी मुख्तसर किताब में बड़ी अजीम बातें बयान फरमाई हैं, आपको चाहिए कि उस किताब से रुजू करें, इंशाल्लाह इल्म और तलबे इल्म के सिलसिले में सारे आदाब आपको मिल जाएंगे। अल्लाह वास्ते पढ़ो। मैं अपने इन मुतालिमीन से, इन गैर उलमा से, इन ब्रदर्स से जिनके दिलों में जज्बा है दावत का, अल्लाह वास्ते मैं आपसे दरख्वास्त करता हूं, आपकी अपनी भलाई के लिए और उम्मत की भलाई के लिए, कि अल्लाह वास्ते आप इस जहालत के साथ उम्मत पर कोई एहसान करने की कोशिश न करें। अल्लाह की कसम, आपकी जिम्मेदारी नहीं है आपकी जिम्मेदारी, आपकी जिम्मेदारी सिखाने की नहीं है, आपकी जिम्मेदारी सीखने की है, सिखाने के अहल मौजूद है उम्मत के अंदर। इसलिए अल्लाह वास्ते इल्म और तलबे इल्म का रास्ता पकड़ो और अपने आप को रुसवाई से बचाओ, अपने आप की जहालत दूर करो, उम्मत को मिसगाइड करने से अपने आप को बचाओ, ताकि अल्लाह तबारक व तआला दुनिया में भी इज्जत दे, आखरत में भी इज्जत दे। इसलिए ये एहसान आप न करें, अल्लाह वास्ते एहसान न करें, एहसान नहीं है ये, आपका अपनी जात पर भी जुल्म है और लोगों पर भी जुल्म है, क्योंकि आप ना अहलियत के बावजूद भी ये काम कर रहे हैं, जबकि उसके अहल लोग उसके लिए मौजूद हैं।
अल्लाह वास्ते इस बात को समझे। मैं ये कह रहा था, कहते हैं अहमद बिन अली अलबार आबार रहमतुल्लाह अलैह, कहते हैं कि मैं अहवाज के इलाके मैंने एक शख्स को देखा जो अपनी मूछें अपनी मोछ को मूडे हुए था और किताबें खरीद करके लाया था और फतवा देने के लिए तैयारी कर रहा था। आज भी देखा होगा आपने मीडिया के ऊपर पगड़ी उगड़ी लगा करके ऐसे ही डेस्क बना क्या नाम है टेबल लगा करके इधर इतना ऊँचा गट्ठर इधर इतना ऊँचा गट्ठर किताबों का हदीसों का और दीगर चीज़ों का लोग लगा करके पगड़ी लगा करके बैठे रहते हैं और हैं बेचारे गैर मैदान के, इल्म से कोई सरोकार नहीं है। कुछ थोड़ा बहुत सीखा होगा तो ही इडिया मीडिया से देख करके और यहाँ वहाँ से उलमा की किताबों को पढ़ ओढ़ करके और चले आए स्टेज सजा लिया और सारी दुनिया के मुरब्बी और मुअल्लिम और मुहद्दिस बन गए फकीह बन गए और जुरात इतनी कर दी कि सहाबा को भी खातिबे नहीं लाते। राफिजियत की तर्जमानी करने के लिए सबसे बड़ा झंडा उठा रखा है। ऐसे लोग हैं मेरे भाइयों। तो क्या कहते हैं मैंने एक आदमी को देखा तो मोछे मूडे हुए था और किताबें खरीद करके लाया था और लोगों में फतवा देने की तैयारी कर रहा था। खैर इतने में लोगों ने मुहद्दिसीन का तस्किरा कर दिया। जैसे मुहद्दिसीन का तस्किरा किया तो कहने लगा मुहद्दिसीन ये तो कुछ भी नहीं है, अरे इनकी क्या हैसियत है, इनका नाम क्यों लेते हो, इनकी कोई हैसियत नहीं है। कहते हैं इतने में मैं वहीं पहुंचा वहीं मौजूद था मैं, मैंने ये मंजर जब देखा तो मैं समझ गया कि ये आदमी किसी भी सूरत में दीन का तालिब इल्म नहीं हो सकता क्योंकि मुहद्दिसीन की तनकीस कर रहा है और कहता है इन्नहुम लैसू बिशै, इनकी कोई हैसियत नहीं। सुभान अल्लाह, ये काम जाहिली कर सकता है। आज भी ये लोग उलमा की तनकीस करने में जो ब्रदर्स हैं कभी भी पीछे नहीं हटते और मिसालें मौजूद हैं मेरे भाइयों मेरे बुजुर्गों। ये कहते हैं उलमा घिसी पीटी बातें करते हैं, वही पुरानी रिवायतें लाला करके, वही दलीलें वही आयतें वही हदीसें। तो भाई वही तो दीन है, तुम जो नई नई चीज़ें लेकर के आते हो और अटकल पच्चू मारते हो अपनी अकलानियत साबित करते हो अल्लाह वास्ते वो दीन नहीं है, वो कलाम और फलसफा है, एतज़ाल जदीद है, वो उसकी कोई ज़रूरत नहीं है उम्मत को। उम्मत के हम सलफ़ी हैं, सलफ़ की तरफ लेकर के जाओ, यानी पुराना वाला दीन जो था किताब व सुन्नत के उसूलों में जो मौजूद है वो बतलाना है। इसलिए ये धौंस न दो कि उम्मत के उलमा जो हैं वो घिसी पीटी बातें बयान करते हैं। ये तनकीस इल्म की, तनकीस उलमा की मेरे भाइयों मेरे बुजुर्गों। तो मैं अर्ज़ ये कर रहा था कि उसने कहा कि उलमा की मुहद्दिसीन की कोई हैसियत नहीं। कहते हैं ये देख करके मैंने उससे कहा तुझे सही तौर पर नमाज़ पढ़ना भी नहीं आता है। उसने कहा मुझे, कहते मैंने कहा हाँ तुझे नमाज पढ़ना भी नहीं आता है, नमाज भी सही तौर पर नहीं आता है। कहते हैं फिर मैंने पूछना शुरू कर दिया उससे, मैंने कहा अच्छा ठीक है तुझे बहुत अगर आता है तो ज़रा बता दे कि अब तू नमाज शुरू करेगा अपने कानों को अपने हाथों को अपने दोनों हाथों को उठाएगा तकबीर तहरीमा के लिए तो उस वक्त तुझे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या मालूम है, यानी इस बारे में तेरे पास अल्लाह के नबी की कौन सी दलील है जिसकी बुनियाद पर तू हाथ उठाएगा। चुप रहा वो, कोई पता लगता नहीं उसको, कोई दलील का इल्म नहीं। फिर कहते मैंने उसे पूछा अच्छा ये बता जब तू अपने दोनों हाथों को अपने घुटनों पर रखेगा तो बता दे कि उस वक्त क्या करना चाहिए और उसकी क्या दलील है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से। वो चुप रहा, कोई जवाब नहीं उसके पास। फिर मैंने उससे पूछा अच्छा तू ये बता कि जब तू सजदा करेगा तो सजदे में तुझे क्या पढ़ना चाहिए और उस पढ़ने की क्या दलील है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, तुझे कुछ मालूम है तो बता। वो चुप रहा, खामोश रहा, कोई जवाब नहीं उसके पास। तो मैंने उससे कहा क्या बात है भाई तेरी, तेरा क्या मसला है, तुझे हो क्या गया, तू तो इतनी किताबें उठा उठा कर लाया है, अभी मुहद्दिस बनने जा रहा था फतवा देने की तैयारी कर रहा था तो जवाब क्यों नहीं देता। कहते हैं क्या मैंने नहीं कहा तुझे। कहते हैं मैंने उससे कहा क्या मैंने तुझे कहा नहीं कि तुझे सही तौर पर नमाज पढ़ना भी नहीं आता। और वाकई उसको नमाज पढ़ना नहीं आता था, बस तुझे इतना अगर बता दिया जाए कि फज्र की नमाज 2 रकात पढ़नी है, जोहर की नमाज 4 रकात पढ़नी है, ये इल्म अगर तुझे बताया जाए, तुझे कहा जाए कि भाई तू जान ले कि जोहर 2-4 रकात है, जोहर 4 रकात पढ़ना है, फजर 2 रकात पढ़ना है, मगरिब 3 रकात, असर और 4 रकात पढ़ना है, ईशा 4 रकात, ये तुझे बता दिया जाए, अपने पल्ले बांध ले और इसको लेकर के चलता बन, तुझे तेरी इससे ज़्यादा कोई हैसियत नहीं है, तू मुहद्दिसी पर ज़बान दराज़ी करता है। ऐसे करके अहमद बिन अली अल आबार रहमतुल्लाह अलैह ने उसे सरेआम लोगों के सामने, जब वो सैकड़ों लोगों को गुमराह करने की तैयारी कर रहा था, फतवा देने की तैयारी कर रहा था, उसको मेरे भाइयों रुस्वा किया और उसका पोल खोला और उसके बाद वहाँ से वो चलता बना। ये रिवायत, ये बात, ये वाक़या इमाम ख़तीब बगदादी ने अल-किफ़ाया के अंदर नकल फरमाया है। बहरहाल मेरे भाइयों इमाम ख़तीब बगदादी उसके बाद कहते हैं देखो ये कैसे लोग हैं, इस तरह से उम्मत को मिसगाइड करने वाले लोग मौजूद हैं। इसी तरह से सबीख का वाक़या भी आपने सुना होगा। उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर की बात है। सबीख जो था मेरे भाइयों मेरे बुज़ुर्गों, उसका मसला ये था कि उसकी ज़हनियत जो थी उसके अंदर कहीं ना कहीं खारजियत की सोच रखता था वो, अक़ल परस्ती थी उसके यहाँ और वो लोगों को जा जा करके गुमराह करता था।
आयतें पढ़ता था कुरान करीम की। सुभान अल्लाह, आप देखिए किस तरीके से लोग गुमराह करते हैं। आयतें पढ़ता था कुरान करीम की, वज़ारियाति ज़रवा और बकिया आयतें, अल्लाह की कसम की आयतें। ऐसे ही मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, ऐसी आयतें पढ़ पढ़ करके आवाम के बीच में जाता था, कहता था देखो अल्लाह ताला ये फरमाता है, इसकी कसम खाता है, क्या तुख है इस कसम खाने की, इसका क्या माना बनेगा, इसका क्या माना बनेगा। इस तरह की बातें वो जा करके बयान करता था और आवाम को गुमराह करने की कोशिश करता था। ये है मुतशाबिहात। मुतशाबिहात के पीछे वो अमल करता है, अल्लाह ताला फरमाता है الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء التأويل, जिनके दिलों के अंदर कजी है वो फितना फैलाने के लिए, फितना फैलाने के लिए, तावील करने के लिए मेरे भाइयों मुतशाबह के पीछे पड़ते हैं, मुहकम को छोड़ देते हैं। ये काम था उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला को पता चला कि ऐसा कुछ है, आपने उनको उसको बुलवाया, बुलवाया उससे, पूछा क्या मसला है तेरा, ऐसा ऐसा सुन रहा हूँ मैं, ऐसी ऐसी बातें तेरे बारे में पता चल रही हैं, मुझे मालूम हुई हैं। पता चला, तहकीक की गई, मालूम पड़ा कि हाँ वाकई वो ऐसा करता है। उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उसी मौके पर मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, खजूर की टहनियाँ मंगवाई और वो भी गीली वाली टहनियाँ, और उससे पीटा, इतना पीटा, इतना पीटा कि उसके सर से, उसके जिस्म से खून जारी हो गया। और उसके बाद उसे कहा कि ले जा करके इसे बंद कर दो, उसे ले जा करके बंद कर दिया गया, यानी कैद कर दिया गया, या कहीं ले जा करके उसे बांध दिया गया, बंद कर दिया गया जहां से वो जा ना सके। और उसके बाद उसके पीछे लोगों को लगा दिया गया, इसको देखो इसके जहन से जो शुभात हैं वो निकल जाए, निकल गए हैं कि नहीं निकले, अगर शुभात निकल गए हो तो ठीक है, अगर नहीं निकले हों तो फिर अभी इसकी सज़ा मजीद इसे मजीद सज़ा दी जाएगी। बहरहाल मेरे भाइयों, उसके बाद फिर दोबारा एक बार उसको बुलाया और उससे बातचीत की, उसे दोबारा खजूर की टहनियाँ मंगवा करके उसे पीटा। इससे पहले जो पिटाई उसकी हुई थी उसकी बुनियाद पर जो खून जारी हो गया था वो ज़ख्म सूख गया, उसके बाद फिर पिटाई की उसकी और फिर उस ज़ख्मी हो गया। इस तरीके से एक से ज़ायद मरतबा उसे पिटाई की, उसे पीटा, सज़ा दी उसे, क्योंकि वली अम्र थे, हाकिम थे। अगर उस शख्स के खिलाफ, उसके खिलाफ अगर ये कार्रवाई न की गई होती तो वो जाने कितने आवाम को गुमराह कर देता, मुतशाबिहात के पीछे लगा देता, अकलानियत की बुनियाद पर, अकल परस्ती की बुनियाद पर, लॉजिक की बुनियाद पर, महज दानिश्वरी की बुनियाद पर। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, अल्लाह तबारक व तआला की किताब और नबी की सुन्नत के ऊपर ये हमारी अकलें हाकिम नहीं हैं, अकलें महकूम हैं। ये सबब और जरिया हैं कि इसकी मदद से अल्लाह की किताब और नबी की सुन्नत को समझा जाए। लेकिन अगर समझ में ना आए कभी तो ये अकलें नीचे रहेंगी, किताब व सुन्नत ऊपर रहेंगे। लेकिन मुतशाबे के पीछे पढ़ने वाले लोग अपनी अकल को ऊपर रखते हैं, किताब व सुन्नत को नीचे रखते हैं। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, और इस रास्ते पर बहुत सारे लोग चलते रहे हैं, अगर बात करेंगे तो बहुत सारे पर्दे खुल जाएंगे। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, खैर कहने का मतलब यह है, उसके बाद उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उसे यमन भेज दिया, यमन भेजा और वहाँ के हाकिम को लिखा, गवर्नर को लिखा कि यह ऐसा ऐसा आदमी है, इसकी इस पर नज़र रखो कड़ी, ये किसी से मिलने ना पाए, यहाँ तक कि जब इसके हालात ठीक ठाक हो जाए, दुरुस्त हो जाए, तब इसको छोड़ देना, तब इसको छोड़ देना। बहरहाल इस तरह से उसका मुताबा किया गया और उसके बारे में ये कार्रवाई की गई। पता ये चला मेरे भाइयों कि इस तरह से जो लोग इल्म ना रखने वाले हों, गैर उलमा हों, और इस तरीके से आवाम के बीच में आते हों और दीन के नाम पर, दावत के नाम पर बातें करते हों और आकर के उनको मिसगाइड करते हों, ऐसे लोगों की सरकूबी होनी चाहिए। अगर मुमकिन नहीं हो, इस तरह से वली अम्र का मामला नहीं है, तो कम अज़ कम इल्मी तौर पर उसका रद्द होना चाहिए, उनकी इल्मी हफवात की तरदीद होनी चाहिए, उसे बेनकाब किया जाना चाहिए, ताकि वो शख्स भी होश के नाखुन ले जो नाअहली के बावजूद भी इस मकाम पर अपने आप को फाइज करने की कोशिश कर रहा है। और मेरे भाइयों और आवाम जो हमारे मासूम हैं भाई, उनको नहीं पता वो गुमराह हो रहे हैं, उन्हें गुमराह होने से बचाया जाए, ये उम्मत के उलमा की बुनियादी जिम्मेदारी है। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, यहाँ पर मैं आवाम से भी कुछ बात करना चाहता हूँ, अपने आवाम से, अपने भाइयों से, जो आवाम उन्नास हैं, उनको नहीं समझ में आता क्या करें, कहाँ जाएँ, बस उनको ये आता है कि ये ज़्यादा पॉपुलर है, ये ज़्यादा इसके व्यूवर बहुत ज़्यादा हैं, हम यूट्यूब खोलते हैं तो सबसे आगे यही दिखाई देते हैं, ये ब्रादर साहब, इनका स्टेज, उनका जुब्बा, उनका गुतरा और उनका कोट पैंट दिखाई देता है, ये सब देख करके, हाँ व्यूवर इतने ज़्यादा हैं, सब्सक्राइबर तो लाखों में है, ओहो बहुत बड़ा आलिम है ये तो बहुत बड़ा, इतना फेमस है, इसी को सुनना चाहिए। चलो भाई सुनो, अब उसके बाद वो क्या बयान करता है, काला है कि गोरा है, इसे कोई लेना देना नहीं है, बहुत पावरफुल, बहुत मशहूर है, इसलिए सुनना चाहिए इसी को, आवाम चलो उसी को सुनना शुरू कर देती है।
ये कब तक चलेगा मेरे भाइयों, मेरे भाइयों कब तक तुम अंधेरे में रहोगे, कब तक ये बावलापनी के रास्ते पर चलोगे, अक्ल का इस्तेमाल दीन के इल्म के हासिल करने के रास्ते में कब लगाओगे। दुनिया में तुम बहुत आगे हो, दुनिया में तुम्हारी अकलें बहुत काम करती हैं, बहुत सर्वे तुम्हारे पास रहता है, बहुत ज़्यादा जस्तजू रहती है, पता लगाओ कहाँ सही होगा कहाँ गलत होगा और कहाँ अच्छा कहाँ बुरा। लेकिन मेरे भाइयों, भला तुम दीन के मसले में इतना ज़्यादा क्यों अपने आप को सादा लौह बन जाते हो, क्यों भोले भाले बन करके और जैसे तैसे इल्म हासिल करना शुरू कर देते हो। मेरे भाइयों, अपने घर की वायरिंग करने के लिए एक्सपर्ट आदमी को बुलाते हो कि नहीं बुलाते हो, ऑपरेशन करने के लिए माहिर डॉक्टर के पास जाते हो कि नहीं जाते हो, इतनी बात समझ में नहीं आती। दुनिया के कामों के लिए इतना ज़्यादा सर्वे करते हो और दीन के मामले में एक आउटसाइडर आदमी, अरे डॉक्टर है, इंजीनियर है, वकील है, बॉडी बिल्डर है, कोई हाफिज़ है, कोई मेरे भाइयों ऐसे लोगों से आप इल्म कैसे हासिल करना शुरू कर देते हैं? आपको समझ में नहीं आता कि ये उलमा नहीं है तो कैसे आपको इल्म की रहनुमाई कर सकते हैं आप? अच्छा एक बात और बता दूं आपको, ये बेचारे अवाम भी बड़े अजीबोगरीब हैं, ये कहते हैं बातें एकदम सही बोलते हैं। अबे तुम्हें पता है कि बातें सही बोलता है तो सुनने की जरूरत क्या है तुम्हें? तुम्हारे बोलने से पता चलेगा, तुम्हारी गवाही से तुम्हारी शहादत पर इत्माद किया जाएगा कि बहुत अच्छा बोलता है। तुमको खुद पता नहीं है, तुम खुद जाहिल हो और जाहिल के पीछे चले जा रहे हो, घूम रहे हो और कहते हो कि बहुत बातें सही बोलता है। तुम्हें पता कैसे चला कि बातें सही बोलता है? अरे भाई तुम तकीम भी करोगे, तुम एग्जाम भी लोगे, उसका पता कैसे चला तुमको कि सही बोलता है? वो तो जब मुमतहिन के सामने आएगा और उलमा के सामने उसकी मेरे भाइयों उसका एग्जाम होगा और उसकी नकाब कुछाई होगी, तब जाकर के पता चलेगा कि कहाँ कहाँ खोटे सिक्के घुसे हुए हैं। यहाँ पर खरा बहुत कम है और खोटे बहुत ज़्यादा हैं। इसलिए किसी के व्यूअर देख करके, किसी के सब्सक्राइबर देख करके, किसी के चैनल की पॉपुलरिटी देख करके हरगिज मेरे भाइयों किसी के दीन का, किसी के इल्म का और किसी की सलाहियत का फैसला अल्लाह वास्ते ना करो। ये खतरा है, अवामुन्नास से बात करता हूँ, अपने भाइयों से। तुम अपने पैरों पे कुल्हाड़ी मार रहे हो, ऐसा ना हो कि 2-4 साल 10 साल 20 साल गुजर जाए और उसके बाद तुम्हारी आंखें खुलें तो उसके बाद वो गुमराहियाँ और वो शोशें, वो शुभहात तुम्हारे दिलों में, तुम्हारे जहनों में जगह बना चुके हों और अब उससे निकलना मुश्किल हो चुका हो, ऐसा ना हो जाए कहीं। इसलिए अल्लाह वास्ते तुम समझो कि उलमा कौन है, तुमने जान लिया। उलमा की पहचान क्या है ये आपको पता चल चुका है। अब आइए, ये बात मैं आपके सामने करना चाहता हूं कि इल्म किससे हासिल किया जाए? क्या ऐसे लोगों से इल्म हासिल किया जाए? दीन का इल्म है ना, अल उलमा वरसतुल अंबिया, उलमा अंबिया के वारिस हैं। अंबिया के वारिस कौन है? उलमा है, जोहला नहीं है, अतिब्बा नहीं है, डॉक्टर नहीं है अंबिया के वारिस मेरे भाइयों, इंजीनियर नहीं है अंबिया के वारिस, वकला नहीं है, एडवोकेट हजरात नहीं है अंबिया के वारिस और किसी भी दुनियावी फनून से ताल्लुक रखने वाले वो अंबिया के वारिस नहीं हैं, जब तक कि वो फिर बाकायदा किताबो सुन्नत और उलूम शरीयत को अरबी जबान व अदब से शुरू करके कुरान करीम की तफसीर और सारे उलूम शरीयत को जब तक वो ना सीखे ना पढ़े, उन्हें उलमा कहलाने का हक नहीं पहुँचता और आपको उन्हें आलिम समझ करके, मुफ्ती समझ करके उनसे इल्म हासिल करने का जवाब नहीं मिल सकता। बात समझने की है, बात समझ। कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है वइजा जाअहुम अमरुम मिनल अमन विल खौफ यदाउ बिह वलौ रद्दूहु इलर रसूल व इला उलिल अम्र मिनहुम लअलिमहु अल्लज़ीन यस्तंबितूनहु मिनहुम वलौला फज़लुल्लाहि अलैकुम व रहमतुहु लत्तबअ'तुमुश शैतान इल्ला क़लीला। सूरह निसा आयत नंबर 83 में अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है जब इनके पास कोई मामला आता है अमन का, जब इनके पास कोई मामला आता है अमन का, कोई मामला आता है खौफ का, अदाउ बिह, तो ये लोग उसे आम कर देते हैं, उसे फैला देते हैं, शोर मचा देते हैं। वलौ रद्दूहु, अगर ये लोग उस मसले को, उस अमन के मसले को, उस खौफ के मसले को अगर उसे लौटाते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ, आज अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं है लेकिन आपकी सुन्नत मौजूद है और आपकी सुन्नत के उलमा मौजूद हैं, उलमाए सुन्नत मौजूद हैं जिनका ओढ़ना बिछौना बरसों जिंदगी का उसी में गुजरा है, आज भी गुजर रहा है, वो उलमा एक सुन्नत मौजूद हैं अल्लाह की तरफ, अल्लाह के रसूल की तरफ लौटा देते। वइला उलिल अम्र मिनहुम, और उनमें से जो मामलात के जिम्मेदार हैं, और उलिल अम्र कौन है? उलमा हैं, उमरा हैं, उलमा हैं, उमरा हैं, ये उलिल अम्र हैं, याद रखना। लअलिमहुल्लज़ीन यस्तंबितूनहु मिनहुम, अल्लाह फरमाता अगर ये रसूल की तरफ लौटाते उस मसले को, उस कजिए को जो अमन का, खौफ का मसला है जिसमें कोई समझ में नहीं आता है क्या किया जाए, अल्लाह के रसूल की तरफ लौटाते या और ऐसे ही अपने जिम्मेदारों की तरफ लौटाते, उल अम्र की तरफ लौटाते, तो वो जान जाते उस मसले का हल, क्या मौकिफ है इसमें। मेरे भाइयों, आज हालात कोरोना के हैं, इसके हैं, उसके हैं,
उम्मत का, पूरी उम्मत का मसला ये बन चुका है, मसाजिद बंद हैं, मदरसे बंद हैं, और जो भी इस तरह की तजम्मुआत की जगहें हैं सब बंद हैं, ताकि ये जो वबा है, ये जो वबा है मेरे भाइयों, इस वबा को ज़्यादा से ज़्यादा फैलने से रोकने की कोशिश की जाए। इस बारे में एक मसला है खौफ का, अमन का, खौफ का मसला है, क्या किया जाए क्या ना किया जाए। अगर इस मसले को रसूल की तरफ लौटा दें और उलुल अमर की तरफ लौटा दें, तो ये मसाइल का इस्तिंबात करने वाले हैं, ये इश्यूज़ में स्टैंड लेने की सलाहियत रखते हैं, और सही मौकिफ तक, मेरे भाइयों, सही मौकिफ तक पहुंचने की अहलियत रखते हैं, तो ये लोगों को उस मसले का हल बता देते क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह इस मौके पर पिछले साल से लेकर के इस साल तक अल्हम्दुलिल्लाह उम्मत की चोटी के उलमा, किबार उलमा, सऊदी ममलकत सऊदी अरब के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह किबार उलमा की एक टीम है, जो अपने दीन में, अपने तकवे में, अपने इल्म में, अपनी अमानतदारी में पूरी दुनिया में सबसे ऊंची मिसाल रखते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। उन उलमा ने ये स्टैंड लिया कि बिलाशुबा वबा को फैलने से रोकने के लिए या उसकी रोकथाम करने में एक सबब और जरिए के तौर पर मसाजिद और मदारिस को बंद करने में कोई हर्ज की बात नहीं है। अजान होगी, इकामत होगी, चंद लोग नमाज पढ़ेंगे, इस तरह से कायम रहेगा, लेकिन सारी पब्लिक, सारा तजम्मो ना इकट्ठा होने पाए, ताकि इसकी रोकथाम की जाए अल्हम्दुलिल्लाह, और उसका नतीजा भी हमारे सामने है। मेरे भाइयों, ये फैसला कौन करेगा? ये उलमा करेंगे। और एक बात और बता दूं, उलमा और उमरा दोनों है ना, ये उल अम्र इमाम इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने बड़ी वजाहत से इस बात को लिखा है अपनी किताब के अंदर, लिखा है कि हैं तो दोनों उलुल अम्र, लेकिन इनमें अगर देखा जाए तो उलमा की सरपरस्ती में, उनकी मातहती में हुक्मरानों को भी रहना चाहिए, क्योंकि उलमा ही उनको भी गाइड करेंगे कि दीन के मसले में स्टैंड कौन सा लेना चाहिए, मौकिफ कौन सा रखना चाहिए। ये रहनुमाई उन उमरा को, उन हुक्काम को भी उलमा ही की तरफ से मिल सकती है। इसलिए दरअसल हकीकी मानों में अगर कोई सबसे बड़ा वली अम्र है, तो ये उम्मत के उलमा हैं जो सबको गाइड करेंगे। मेरे भाई, इस बात को अच्छी तरह समझ लो। तो आप सोचिए, यहाँ तक सख्ती है मेरे भाई, इतना बड़ा मसला है, और आज ये हमने कहा बार बार, मेरे भाई मुतालिमीन जिनका इल्म से कोई रिश्ता नहीं है, सिवाय इसके कि वो कुछ पढ़ लिया, यहाँ वहाँ देख लिया, और वो भी उलमा ही की तहरीरें तकरीरें यहाँ वहाँ से पढ़ लेते देख लेते हैं, और फिर उसके बाद अपने आप को मुहद्दिस मुतलक, मुफ्ती आम बन करके और पूरी उम्मत की गाइड करना शुरू कर देते हैं। मेरे भाई, आएगी बात आपके सामने कि आज एक मुतालिम ने, एक ब्रदर ने, जिसकी कोई हैसियत नहीं सिवाय इसके कि वो शायद कुरान करीम का हाफिज़ है वो, और कुछ पढ़ा होगा यहाँ वहाँ, उस आदमी ने, उस शख्स ने, और मीडिया पर बहुत ज़्यादा छाया रहता है, क्योंकि वसाइल हैं जो जितना ज़्यादा उसके लिए जतन करता है, मादी जतन, मानवी जतन, सोर्सेज लगा करके उतना ज़्यादा पॉपुलर हो जाता है, ये तो कोई बात नहीं, और चरब जबानी तो आ सकती है, कोई बात नहीं है। लेकिन मेरे भाइयों, इस वक्त जब उम्मत के उलमा ने और किबार उलमा ने फैसला किया हुआ है कि मसाजिद को बंद करने में कोई हर्ज नहीं है वबा की रोकथाम करने के लिए, वो कहता है मसाजिद को बंद करना ये जहालत है, गोया पूरी उम्मत के उलमा को जाहिल करार देता है ये शख्स, जो खुद अपने आप में जाहिल है। ऐसे शख्स और भी स्टेज लगा करके, मिंबर लगा करके, और मीडिया के दोष पर सारी उम्मत के सामने, पूरी दुनिया के सामने उम्मत के किबार उलमा की तजहील करता है, उनकी तनकीस करता है, क्या साबित करता है? क्या ये इतना बड़ा जुर्म नहीं है कि ये उम्मत की उलमा से इन अवाम का एतबार खत्म करने की कोशिश कर रहा है, और अपनी जहालत के बावजूद अपने पीछे, अपने जाहिल, अपने जैसे जाहिल के पीछे उम्मत को लगाना चाहता है, ताकि अवाम ये समझे कि हाँ, हजरत ने तो बहुत अहम बात कर दी जो पूरी उम्मत गलत कर रही है, इन्होंने रहनुमाई कर दी। क्या है ये? आपने सोचा कभी इस चीज को? आपने सुना होगा, शायद देखा होगा मेरे भाइयों, वो वीडियो वायरल है ना, शुरू होती है, हम तो कम देखने वाले लोग हैं, कोई भेजता तो हमें पता चलता है, लेकिन आप लोग शायद जानते हो मेरे भाइयों कि इस तरह की बात चलती। याद रखो, अब्दुल्लाह इब्न मसूद रजी अल्लाह तआला ने कहा था, और कौन है ये इब्न मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु, जिनका पूरा वजूद इल्म से भरा हुआ, इल्म का खजाना, मेरे भाइयों, कनीफुन मुलिया इल्मन व हिकमतन, ये जो छोटा सा जिस्म दिखाई दे रहा है, उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला ने कहा था, ये इब्न मसूद का छोटा सा जिस्म देखते हो ना, दुबले पतले थे, छोटे कद के थे, पतली पिडलिया, अल्लाह अकबर, कहा करीफन मुलिया इल्मन व हिकमतन, ये छोटा सा इंसान जो देख रहे हो ना, ये इल्म व हिकमत से भरा हुआ है, जिसे इल्म हासिल करना हो इब्न मसूद से इल्म हासिल करे। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, क्या है मसला? इब्न मसूद कहते हैं रजी अल्लाह तआला अन्हु, और सुनो गौर से, ला यज़ालु नासु बि खैरिन मा अखज़ु अल-इल्म अन अकाबिरिहिम व अन उमनाइहिम फ इज़ा अखज़ु मिन सिगारिहिम व शिरारिहिम हलकु।
इस रिवायत को नसीहत अहले हदीस खदीब बगदादी ने अपनी किताब के अंदर नकल फरमाया। इब्न मसूद फरमाते रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, लोग उस वक्त तक खैर व भलाई में रहेंगे, हमेशा हमेशा उस वक्त तक खैर व भलाई में रहेंगे जब तक इल्म अपने बड़ों से लेंगे और अपने अमानतदार उलमा से लेंगे। जब तक अपने बड़ों से इल्म हासिल करेंगे, बड़े उलमा, बड़े बड़े अकाबिर उलमा से इल्म हासिल करेंगे और अमानतदार उलमा से इल्म हासिल करेंगे, तब तक लोग खैर व भलाई में रहेंगे, कामयाबी में रहेंगे। फ़ैज़ा अख़ज़ू अन सिग़ारिहिम व शिरारिहिम हलकू, और जब ये लोग इल्म अपने छोटों से लेने लगेंगे और बुरे लोगों से लेने लगेंगे, हलकू, तो ये हलाको बर्बाद हो जाएंगे। मेरे भाइयों, उम्मत की बका, खैर व भलाई उम्मत के अकाबिर उलमा से जुड़ी हुई है। अल बरकतु मा अकाबिरिकुम, बरकत तुम्हारे बड़ों के साथ है, अकाबिर के साथ में है। पूरी उम्मत की उलमा की रहनुमाई करने का अल्लाह ताला ने उन्हें यह मकाम अता फरमाया है। और आज ये जाहिल खड़ा होकर के मीडिया के दोष पर, और बातें ऐसी सतही किस्म की है, अल्लाह की कसम है, कोई इस्तिदलाल दुरुस्त नहीं, दलील दुरुस्त नहीं, पेसर पैर की बातें, बस मेरे भाई चर्ब जबानी, चर्ब जबानी, बस इसके सिवा कुछ नहीं। और पूरी उम्मत को गलत ठहरा रहा है, पूरी उम्मत को जाहिल करार देता, कहता है ये जहालत है, मस्जिदों को बंद करना जहालत है, कोरोना की वजह से, कोविड की वजह से मस्जिदों को बंद करना ये महज जहालत की वजह से है। अस्तग़फिरुल्लाह, किस कदर जुरत है, दीदा दिलेरी है, क्या है ये? अकाबिर से इल्म हासिल करेगी उम्मत तो भलाई में रहेगी, अल्लाहु अकबर। और ये जाहिल खड़ा होकर के मीडिया के दोष के ऊपर कहता है ये सारे अकाबिर सबके सब जाहिल हैं, जिन्होंने कोरोना के माहौल में, कोविड के माहौल में वबा से बचने के लिए मस्जिदों के बंद करने के लिए रजामंदी का फैसला किया है और जवाब का दर्जा दिया है। अस्तग़फिरुल्लाह, कितनी बड़ी जुरत की बात है ये। मेरे भाइयों, याद रखो, याद रखो, बहुत सारे लोगों ने बेड़े गर्क किए हैं। मैं आपको ज़्यादा तफसील में नहीं ले जाऊंगा और मौका भी नहीं मेरे पास, बात लंबी हो रही है, हो सकता है कि शायद ये बातें लंबी हो जाएं, गिरा गुजरें, लेकिन ठीक है, मैं इशारा सिर्फ करके अपनी बात को ख़त्म करूंगा। दो चार मिनट, छः मिनट और आप सफ़र कर लें। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, मैं आपको बता दूँ, ऐसे ही ब्रादरों ने, ऐसे ही दुखला ने, आउटसाइडर्स ने, जो गैर उलमा हैं, इधर उधर डॉक्टर है, हमने कर्ज किया, डॉक्टर है, इंजीनियर है, वकील है, जज है, बॉडी बिल्डर है, हाफिज है, आलिम कारी है, इस तरह के लोग घुसे हुए हैं और इस तरह के लोग बहरहाल अपने आप को आलिम जाहिर करते हैं, इल्म का दावा करते हैं और मीडिया के दोष पर खड़े होकर के सारी दुनिया को अपने इल्म के, अपने इल्म पहुँचाने की कोशिश करते हैं। और इनके फ्लेवर, इनके फॉलोअर्स बहुत ज़्यादा हैं, इनके व्यूवर्स बहुत ज़्यादा हैं, इनके चैनल्स के मेरे भाइयों बहुत बड़ी तादाद में सब्सक्राइबर हैं, किसी के 3 मिलियन हैं, किसी के 2 मिलियन हैं, किसी के 1 मिलियन है, किसी के मेरे भाइयों उससे कम ज़्यादा है। ये सूरत हाल बन गई है और यही कामयाबी का ज़रिया है लोगों के यहाँ। एक साहब डॉक्टर साहब थे और अभी भी हैं, बहरहाल मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, उन्होंने बहुत सारी बातें कही, मौका नहीं है, मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, उम्मत को गुमराही का रास्ता कैसे दिखाते हैं लोग, ये जुरत नहीं करते, ये काम उलमा का है, उलमा के हवाले कर देते तो अल्हम्दुलिल्लाह आप भी जहालत से बचते, गुनाह से बचते और उम्मत को भी मिसगाइड नहीं करते। लेकिन अफसोस, मीडिया पर आदमी खड़े होकर के बात करता है, जिसका पता है वो भी बोलता है, जिसको नहीं पता उसका भी बोलता है, सारी बातें बोलता है, जाहिर है कि उसके अंदर हर तरह की चीज़ें आ जाती हैं। डॉक्टर साहब से पूछा गया, मैं क्रिश्चन हूँ, सवाल करने वाला एक नौजवान क्रिश्चन, उसने कहा मैं ईसाई हूँ, मैं सब मानता हूँ, कुरान को सच्चा मानता हूँ, अल्लाह ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का नबी और बंदा मानता हूँ, अल्लाह नहीं मानता, सालिसु सलासा नहीं मानता, ट्रिनिटी को नहीं मानता, मैं सब कुछ वैसे ही मानता हूँ जैसे आप कहते हैं, लेकिन मैं एक चीज़ को सिर्फ नहीं मानता हूँ, अगर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को प्रॉफिट नहीं मानता तो क्या मेरे जन्नत में जाने के चांसेस हैं? और इस सिलसिले में वो आयत की तरफ उसने इशारा किया जिसमें चंद बातें बयान की गई हैं, सारी बातें नहीं बयान की गई हैं, फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून कहा गया है कि ऐसे लोगों पर कोई खौफ नहीं होगा, कोई गम नहीं होगा, इशारा करता है और उसके बाद कहता है कि मैं सब कुछ मानता हूँ लेकिन मैं ये नहीं मानता, सिर्फ ये नहीं मानता कि मोहम्मद अल्लाह के प्रॉफिट, क्या जन्नत में जाने के चांसेस हैं, क्या मैं भी इसमें आ सकूँगा कि मैं गम मुझे नहीं होगा और मुझे कोई खौफ नहीं होगा? डॉक्टर साहब का जवाब ये दिया, हाँ एक मामूली सा परसेंट तुम्हारे जन्नत में जाने के चांसेस है। मिसाल देकर के समझाया, मिसाल दिया, कहा हाँ बिल्कुल कोई मसला नहीं है, अगर तुम प्रॉफिट मोहम्मद को नहीं मानते हो, बकिया सब मानते हो, ईसा को अल्लाह नहीं मानते, मरियम को अल्लाह नहीं मानते, हज़रत जिब्रील को नहीं मानते अल्लाह,
सब ऐसे ही मानते हैं जो मुसलमानों का अकीदा। अगर एक ही मसला है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को प्रॉफिट नहीं मानते अल्लाह ताला का, तो भी तुम्हें 0.0001% जन्नत में जाने के चांसेस हैं। जैसे कोई अगर दुबई के टावर से, बुर्ज खलीफा से अगर कोई गिर पड़े या कूद पड़े तो 1600 मीटर की बुलंदी गालिबन है, जैसा कि बयान किया जाता है, डेढ़ किलोमीटर से ज़्यादा। अगर 1600 मीटर की बुलंदी से कोई गिरता है तो मतलब असल तो यही है कि मर ही जाएगा, चांस ना के बराबर है कि कोई जिंदा रहेगा। लेकिन है एक गुना, 0.0001% है चांस कि जिंदा भी रह जाए। बिल्कुल हो सकता है अल्लाह ताला को नहीं अगर लिखा होगा मौत तो बचा लेगा, बच जाएगा वो आदमी। जैसे बुर्ज खलीफा से जंप लेने वाला जिंदा रह सकता है, ऐसे ही जन्नत में जाने के चांसेस उस आदमी के हैं जो प्रॉफिट मोहम्मद को नहीं मानता। अस्तगफिरुल्लाह, दलील अल्लाहु अकबर। इससे बदतर जहालत की आखिरी सतह। कहा इसलिए जन्नत में जाने के चांसेस हैं क्योंकि जन्नत किसके लिए हराम है? दलील दिया, कहा दलील ये है, अल्लाह फरमाता है इन्नल्लाह ला यग़फिर अन युशरका बिह वा यग़फिर मा दून ज़ालिका लिमन यशा। क्योंकि अल्लाह फरमाता है कि अल्लाह ताला सिर्फ शिर्क को नहीं बख्शेगा और शिर्क के अलावा गुनाहों को जिसके लिए चाहेगा बख्श देगा। और ये प्रॉफिट मोहम्मद को ना मानना शिर्क नहीं है। अल्लाह ने फरमाया कि शिर्क की वजह से इंसान नहीं बख्शा जाएगा और ये शिर्क नहीं कर रहा है इसलिए जन्नत में जाने के चांसेस हैं। अस्तगफिरुल्लाह, अकीदे की कोई मालूमात नहीं, जहालत की आखिरी सतह और जहालत जहले मुरक्कब। अस्तगफिरुल्लाह, दलील दे दिया कि सिर्फ शिर्क के बारे में अल्लाह फरमाता है कि मगफिरत नहीं होगी। मेरे भाइयों, प्रॉफिट मोहम्मद का ना मानना, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की रिसालत का इकरार ना करना, ये शिर्क नहीं है, कुफ्र है मेरे भाइयों। इतना भी सलीका नहीं है, इतना भी इल्म नहीं है अकीदे का कि कुफर किसे कहते हैं, शिर्क किसे कहते हैं। और लाखों आदमियों के सामने मीडिया पर खड़े होकर के, टीवी चैनल के ऊपर, दुनिया के सामने कह दिया कि तुम्हारे जन्नत पे जाने के 0.0001% चांसेस हैं। अस्तगफिरुल्लाह, क्या है ये, क्या है ये, गुमराही है कि नहीं है ये? नाम कितना भी ऊंचा हो, ऊंचा वो है जो इल्म वाला है, क्योंकि इल्म वालों को अल्लाह ने बुलंदी अता फरमाई है। यरफ़ईल्लाहुल्लज़ीन आमनू मिनकुम वल्लज़ीन उतुल इल्म दरजात, उनका मकाम है। इसलिए अल्लाह के दीन के मामले में किसी को खातिर में नहीं लाया जा सकता, कोई भी हो सकता है। मेरे भाइयों, इब्ने अब्बास ने कहा था, इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा था, मैं तुम्हारे सामने अल्लाह के रसूल की बात पेश कर रहा हूं, तुम अबू बकर उमर का नाम लेते हो, डर है कि आसमान से पत्थरों की बारिश ना हो जाए। इसलिए कोई खातिर में ना, कोई ये ना कहे कि तौहीन है, फला की तजलील है, फला की बड़ी खिदमात हैं, बड़ी कुर्बानियाँ हैं, बहुत काम किया, बहुत सारे लोग उनसे हिदायत पाए, इसकी कोई जमानत नहीं है, इसकी कोई अहमियत नहीं है। ये गुमराही जो फैली है ना लाखों लोगों के बीच में, इसका कफारा कैसे होगा, इसकी तलाफी कैसे होगी, इसका जवाब पहले ढूंढ करके लाओ, उसके बाद ये बातें कहना कि फला की तनकीस होती है, फला की तौहीन होती है। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, ये बात आपने समझ ली। ऐसे इन्हीं डॉक्टर साहब ने एक दूसरे डॉक्टर साहब को पड़ोसी मुल्क से बुलाया, जब बड़ी बड़ी कॉन्फ्रेंसें होती थी हफ्ते अशरे की, उसने बुला करके ला करके और बड़े चर्चे किए उनके, बहुत पब्लिसिटी हुई उनकी, उनको लोगों ने मुफस्सिर कुरान बना दिया। अस्तगफिरुल्लाह, आज भी दुनिया उनकी तकरीरों को यहाँ वहाँ से शेयर करके और मुफस्सिर दुनिया का बड़ा से बड़ा मुफस्सिर साबित करने की कोशिश कर रही है। डॉक्टर आदमी है, मैदान इल्म का नहीं है, तो डॉक्टरी से कोई आलिम नहीं हो जाता। ठीक है, कुछ स्टडी कर लिया होगा, पढ़ लिया होगा, कुछ नॉलेज हो गई तारीख की, इसकी उसकी, उसे इनकार नहीं है, लेकिन उससे उलमा की फेहरिस्त में नहीं आ सकते। और मिसाल, दलील आपको मैं देता हूं, एक मिसाल मैंने कहा, अगर हम सबके अजाइब जमा करेंगे तो घंटों चले जाएंगे। मेरे भाइयों, इसी शख्स ने कहा था ना, इस डॉक्टर ने, मैं नाम नहीं लेना चाहता हूं, लोग जानने वाले जान जाएंगे, क्योंकि लोग सोशल मीडिया पर तकरीर लोगों की सुनते रहते हैं। ये डॉक्टर साहब जो पड़ोसी मुल्क से बुलाया गया था, जिसको, उस आदमी का अकीदा सरासर तसव्वुफ का अकीदा, सूफियत का अकीदा, हुलूल का अकीदा। मेरे भाइयों, हुलूल का अकीदा, वहदतुल वजूद का अकीदा। आपको एक मिसाल दूं मैं, आपको कुरान करीम की आयत है सूरह हदीद के अंदर, वल अव्वल वल आखिर वल ज़ाहिर वल बातिन, अल्लाह ही अव्वल है, अल्लाह ही आखिर है, अल्लाह ही ज़ाहिर है, अल्लाह ही बातिन है। चार नाम अस्माए हुस्ना अल्लाह तबारक व तआला के, इन चार नामों का तस्करा अल्लाह ने फरमाया है। अव्वल का माना हदीस के अंदर, और आखिर का माना, जाहिर का माना, बातिन का माना मौजूद है सही बुखारी वगैरह की रिवायत के अंदर, मुस्लिम की रिवायत के अंदर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, अंतल अव्वलु फलैस क़ब्लक शै व अंतल आखिरु फलैस बादक शै व अंतल ज़ाहिरु फलैस फौक़क शै व अंतल बातिनु फलैस दूनक शै। बयान कर दिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अल्लाह की कलाम की आयत करीमा की तफसीर सही मुस्लिम के अंदर मौजूद है। लेकिन ये मुफस्सिर साहब जो डॉक्टर साहब हैं, सारी दुनिया के मुफस्सिर बने फिर रहे हैं, जिनको लोगों ने बहुत ज़्यादा ऊँचा उड़ा दिया है,
और डॉक्टर साहब थे तो डॉक्टर साहब की अहमियत भी ज्यादा थी, बुला लाए कि चलो जैसे मैं पॉपुलर हूं इनको पॉपुलर कर दिया जाए। मेरे भाइयों क्या कहा, कहा इस आयत की अल अव्वल वल आखिर वज़्ज़ाहिर वल बातिन, अगर इन चारों की तफसीर अच्छी तफसीर और कोई सही तफसीर हो सकती है तो वहदतुल तो तसव्वुफ के चार सिलसिलों के जरिए से हो सकती है। अल अव्वल अल आखिर अज़्ज़ाहिर अल बातिन यानी चिश्ती कादरी नक्शबंदी सहरवर्दी, चिश्ती या कादरी या नक्शबंदी या सहरवर्दी या अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह। ये दुनिया में बदतरीन शिर्क बदतरीन कुफ्र है ये हुलूल का अकीदा तसव्वुफ का अकीदा, पूरी दुनिया के अंदर फैलाया कि नहीं फैलाया, कुरान के अंदर तहरीफ किया कि नहीं किया, कुरान की मनमानी तफसीर किया कि नहीं किया। इस आदमी ने आलिम नहीं है, ये गुमराही का रास्ता इसीलिए हुआ क्योंकि ये ब्रदर है, कितना भी बड़ा डॉक्टर होने दो मेरे भाई इसे कोई सरोकार नहीं, इल्म दीन उसके पास नहीं है तो उसकी हैसियत मुतालिम की है, इल्म का दावेदार बनता है, अपने आप को आलिम साबित करता है, अपने आप को आलिम जाहिर करता है और सारी दुनिया के फैसले करता फिरता है, अरबों के खिलाफ ऐसी जंगें होंगी ये होंगी वो होंगी। मेरे भाइयों ये ईरान तुरान की बातें करने से कोई आलिम नहीं हो जाता, याद रखना इस बात को। अच्छा जनाबे आली एक मिसाल है, बहुत सारी बातें हैं मुझे मौका नहीं है, एक दो बात और कर दूं। एक बहुत बड़े वकील साहब हैं दुनिया के अंदर हिंदुस्तान के अंदर और बहुत पॉपुलर हैं मेरे भाई, और पॉपुलर बनने में वो पीछे नहीं रहते हैं। अभी पता चला किसी ने भेजा यहाँ वहाँ से शेयर किया कि हजरत ने हजरत के 3,30,000 सब्सक्राइबर हो गए हैं और 60 करोड़ कितने लोग देखने वाले हो गए, उन्होंने बाकायदा इश्तिहार छाप करके फोटो लगा करके सारी दुनिया में आम कर दिया। माशाल्लाह बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों ने बहुत देखा, ऐसी आप हमको और देखते रहिए और देखते रहिए और देखते रहिए ताकि हमारा काम चलता रहे। ये शोहरत ये दिखावा ये नमूद अल्लाह की कसम है, और वो भी ये जोहला, ये लोग इस हद तक तजावुज कर चुके हैं मीडिया के दोष पर बैठ करके मादियत के जुनून में इस कदर आगे बढ़ चुके हैं। सब मादियत है, मादियत मतलब पैसा सिर्फ नहीं है, पैसा भी मादियत है, शोहरत भी मादियत है, नामो नमूद भी मादियत है। ये फोटोग्राफी करके और ये जो पब्लिसिटी करना है, आप हमारे सब्सक्राइबर बनो ये बनो वो बनो, ये सब मादियत है, दुनिया परस्ती है मेरे भाइयों, इसके लिए ये लोग मशहूर हैं। और फतवा अल्लाह अकबर, हैरान हो जाएंगे आप देख करके, वकील साहब हैं लेकिन फतवा दे रहे दीन के मसले में, तो यही तो होगा। मन तकल्लमा फी गैरी फन्नी अता बिल अजाइब, जो अपने फन के बाहर बात करता है ऐसे ही अजाइब लेकर के आता है। एक दो मिसाल दूं आपको, एक फतवा दिया हजरत ने, क्या फतवा दिया कि खिदमत खल्क के लिए यानी आम बंदों की मदद करने के लिए, किसी का बोझ उठाने के लिए, किसी की मदद करने के लिए, किसी को रोड पे संभालने के लिए, किसी मरीज को देखने के लिए वगैरह, खिदमत खल्क के लिए रमज़ान का फर्ज रोज़ा भी छोड़ना जायज़ है। कोई बात नहीं, खिदमत खल्क आप कर रहे हैं रोज़ा छोड़ दीजिए, रमज़ान के बाद उसका कज़ा कर लेना। क्या दलील है भाई, दलील क्या है कि खिदमत खल्क भी रोज़ा फ़र्ज रोज़ा छोड़ने के लिए दलील है, सबब है, क्या दलील है आपके पास इतनी जुरत? फराइज है अल्लाह तबारक व ताला के। मेरे भाइयों मेरे बुजुर्गों कहीं मशक्क़त है ये है वो है और इसके अंदर क्या नाम लोगों की हमदर्दी है और दीन आसान ज़रूर है, खिलवाड़ नहीं है, चोहला का उलूबा नहीं है ये कि जिस तरह से चाहे खिलवाड़ करें इसको लेकर के। मनमानी फतवा दे दिया कि खिदमत खल्क करने वालों के लिए रमज़ान के फ़र्ज रोज़े भी छोड़ना जायज़ है, वो छोड़ दें उनके लिए जायज़ है, बाद में कज़ा कर लें। और दलील ये है वो है, खाना हाजिर हो जाए तो नमाज को मुअख्खर करना जायज़ है। क्या नमाज और रोज़ा बराबर है? नमाज की जो हैसियत है रोज़े की हैसियत वैसी ही है, दोनों की नौयत अलग नहीं है मेरे भाई, हद हो गई। और फिर उसमें अंदर खाने को लेट, नमाज को लेट करने के लिए कहा है और ख़ास तौर पर ईशा के नाम का तज़किरा है, ईशा को लेट पढ़ना जायज़ है और फजीलत का काम है मेरे भाइयों। और दूसरी नमाजों के अंदर भी ये मतलब नहीं समझना वकील साहब, कोई ये ना समझे कि अल्लाह के नबी की हदीस का मतलब ये है कि भूख लगी तो खाना खाओ, नमाज को इतना लेट कर दो कि नमाज कजा हो जाए, इसकी इजाजत नहीं है। तो नमाज को अपने टाइम में मुअख्खर करने में गुंजाइश दी गई है ना, कि भूख ज्यादा लगी ठीक है पहले खा लो लेकिन नमाज को जल्दी से खा करके नमाज को टाइम में ही पढ़ो भाई, अव्वल वक्त आखिर वक्त के बीच में पढ़ लो। और आप तो रोजे का मसला बयान कर रहे हैं कि रोजा छोड़ दो और रमजान की बात कजा कर लेना, क्या दलील है आपके पास इसकी? दलील है अद्दीन युसरुन बोलने से रमजान का रोजा छोड़ना जायज नहीं हो जाएगा। अद्दीन युसरुन, अद्दीन लाइबुन नहीं है, दीन खिलवाड़ नहीं है कि आप जैसे चाहें, फराइज को भी आप खिलवाड़ करना शुरू कर देते हैं। क्या दलील है?
लोग कहते हैं कि फतवा नहीं देते हैं, ये उलमा का फतवा बयान करते हैं। उम्मत में किस आलिम का फतवा है कि फ़र्ज़ नमाज को खिदमत खल्क के लिए, फ़र्ज़ रोज़े को, रमज़ान के रोज़े को खिदमत खल्क के लिए तोड़ देना जायज़, छोड़ देना जायज़? हद हो गई, हद हो गई जुरत की। और ये जुरत जोहला ही कर सकते हैं, उलमा नहीं कर सकते। इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिल उलमा, उलमा तो डरते हैं। और मौका नहीं मेरे भाइयों, मैं आपको बताऊं, सहाबे किराम जब ताबईन मसला पूछने आते थे ना कोई, तो बड़े बड़े सहाबा घबराते थे हाँ नहीं करने में, हलाल हराम जायज़ नजायज़ का फतवा देने में घबराते थे। उसके पास चले जाओ, उनके पास चले जाओ, उनके पास चले जाओ, मुझे डर लगती है हलाल हराम में गलती ना हो जाए, अस्तग़फिरुल्लाह। और किसी ने कहा था सहाबा में, सारे सलफ में से किसी ने कहा था, किसी ने कहा था, आज लोग ऐसे ऐसे मसाइल में हलाल हराम का जवाब दे देते हैं कि अगर इस तरह के मसले उमर बिन खत्ताब के ज़माने में पेश आते तो उमर बिन खत्ताब उस मसले का जवाब हासिल करने के लिए अहले बद्र को जमा करते, यानी बद्र में शरीक सहाबे किराम को जमा करते और उनसे पूछते कि आप लोग फैसला करके बताएं दलाइल की रोशनी में कि ये काम किया जाए कि ना किया जाए। उन मसाइल के लिए लोग धड़ से जवाब दे देते हैं। मेरे भाइयों, उलमा डरते हैं और अवाम जोहला जो है ना, ये बेचारे ये धड़ाधड़ हलाल हराम जायज़ नाजायज़ करना ठीका लिया हुआ है, बांटते। और इन्हीं वकील साहब ने क्या कहा था, इन्हीं वकील साहब ने कहा था कि किसी ने पूछा आज जो उम्मत के अंदर बहुत सारी जमातें हैं, बहुत सारे धड़े हैं, कौन हक पर है? उन्होंने कहा कोई हक पर नहीं है, तबलीगी हक पर नहीं, जमाती हक, जमाती इस्लामी हक पर नहीं, देवबंदी हक पर नहीं, बरेलवी हक पर नहीं, अहले हदीस हक पर नहीं, फला हक पर नहीं, फला हक पर नहीं, कोई हक पर नहीं है, कोई हक नहीं है, इस्लाम हक है। माशाल्लाह, क्या जवाब है भाई, इस्लाम हक है तो इस्लाम क्या पहाड़ों में है? इस्लाम पर अमल करने वाले दुनिया में कोई है कि नहीं है? जो जमातें हैं दुनिया के अंदर उसमें कोई इस्लाम पर सही तौर पर चलने वाला है कि नहीं है? आपको जवाब यह देना था कि यह जवाब देना था कि कोई हक पर नहीं है, अहले हदीस भी हक पर नहीं है, और आपने हजरत ने कह दिया कि कोई हक पर नहीं, अहले हदीस भी हक पर नहीं है, इस्लाम हक है। इस्लाम हक किसको नहीं मालूम है? लेकिन इस्लाम पर अमल करने वाला कोई है कि नहीं है? कोई दुनिया का, जिंदगी का, क्यामत तक एक दिन खाली नहीं जाएगा जिस दिन हक परस्त दुनिया के अंदर मौजूद ना हो। ला तज़ालु ताइफ़तुम मिन उम्मती ज़ाहिरीन अलल हक़ ला यदुर्रुहुम मन ख़ज़लहुम हत्ता यअती अम्रुल्लाह वहुम ज़ाहिरून। समझ में नहीं आता, इतनी बात का भी पता नहीं है तो कह देते मुझे नहीं मालूम है। उलमा कह सकते हैं कि मुझे नहीं मालूम फला मसले का जवाब, लेकिन ये जुहला, ये मुतालिमीन और ये आउटसाइडर्स और ये ब्रदर्स जितने भी हैं जो इल्म के दावेदार हैं, इल्म अपने आप को आलिम जाहिर करने वाले हैं और फख्र मुबाहात से स्टेजों पर आने वाले लोग हैं, ये कभी भी किसी मसले में ये नहीं कहते मुझे नहीं मालूम है, कभी हुआ तो मुझे नहीं मालूम। लेकिन मैं ये देखता हूँ अक्सर व बेशतर इनके पास सारी चीज़ों के जवाब हैं। अकल तो है ना, वकील है तो दुनिया भर की अकल है, डॉक्टर है तो दुनिया भर की अकल है उसके पास। मेरे भाइयों, इंजीनियर है तो उसका क्या कहना, वो तो सबसे आगे है। अस्तग़फिरुल्लाह, ये सूरत हाल है मेरे भाइयों। तो ये याद रखना, याद रखना, एक मिसाल मैंने दिया है आपको, ये फतवा किस कदर मुजरिमाना फतवा है। क्या दलील है इसकी मेरे भाइयों? उम्मत के उलमा से किसी ने फतवा पूछा गया कि नागुजीर सूरत हाल पेश आ जाए, इतनी किसी को भूख लग जाए, प्यास लग जाए कि वो खशिया अला नफ्सिल हलाक, उसे डर हो जाए कि उसकी मौत हो जाएगी, उस सूरत में इसकी गुंजाइश है कि वो रोज़ा तोड़ दे। ये खिदमत खल्क है, ये है वो है, तो जायज़ है उसके लिए। तो सभी लोग खिदमत खल्क करें भाई, बाद में रोज़ा रखें आराम से, जब जिसका जी चाहे रखें। मेरे भाइयों, ये इस तरह से लोग बयान करते हैं। खैर, मुझे तबसरा करने का मौका नहीं है, मैं सिर्फ मिसालें आपके सामने पेश कर रहा हूँ मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों। इसलिए इतना आसान नहीं है, जिस तरह से कह दिया दीन आसान है, दीन आसान ज़रूर है, लेकिन दीन खिलवाड़ नहीं है कि उसको उसके अंदर फ़राइज़ और वाजिबात को भी तहवाला कर दिया जाए। ऐसे ही इन्हीं वकील साहब ने कसम के कफ़ारे के बारे में तकरीर कर डाली। कसम का कफ़ारा सरीह कुरान करीम की आयत मौजूद है मेरे भाई, इसमें तो इश्तिहाद भी नहीं करना था, इश्तिहाद भी नहीं करना था, कुरान करीम की आयत में साफ साफ मौजूद है। और वो आयत करीमा सूरह मायदा की आयत नंबर 89 है, साफ साफ मौजूद है, उस आयत करीमा को साफ साफ पढ़ दिया जाता, उसका तर्जमा कर दिया जाता तो काफ़ी हो जाता। लेकिन अस्तग़फिरुल्लाह, मैं आपको क्या बताऊँ, क्या बताऊँ, इस कुरान की आयत को देख करके भी पढ़ना नहीं आता अस्तग़फिरुल्लाह, नाज़िरा कुरान भी पढ़ना नहीं आता, तर्जमा करना तो दूर की बात है, मसाइल का इस्तिंबात करना तो दूर की बात है, मसले का सरीह जवाब देना तो दूर की बात है। लेकिन हैं मुफ्ती साहब, सवाल का जवाब का सेशन चालू है, सारे लोग माशाल्लाह सवाल कर रहे हैं और वकील साहब धड़ाधड़ जवाब दे रहे हैं, मुस्कुरा करके, खिलखिला करके, एक्शन में, क्या कहना है, क्या कहना है? इतना इल्म तो किसी आलिम के पास हो ही नहीं सकता मेरे भाइयों। अस्तग़फिरुल्लाह, ये
कसम का कफारा, साफ साफ अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया। हजरत जब तर्जमा जब कुरान करीम की आयत पढ़ने लगे, देख करके लिखा हुआ, तो कफारतुहु भी नहीं पढ़ पाए। कफारतुहु, कफारतुहु क्या है ये? कफारा लफ्ज है मेरे भाइयों, खिलवाड़ कर डाला इसका। उसके बाद क्या कहा? उसके बाद इसमें दुनिया भर की बातें फजूल कह डाली। मैं आपको बात करूं तो बात लंबी हो जाएगी। अल्लाह फरमाता है फकफारतुहु इत्आमु अशरति मसाकीन मिन औसति मा तुत्इमून अहलीकुम औ किस्वतुहुम। अल्लाह फरमाता है कि 10 मिसकिनों को खाना खिलाना है, मीडियम खाना खिलाना है, जो तुम खाते हो अपने बच्चों को खिलाते हो, या उन्हें कपड़ा पहनाना है। मेरे भाइयों, खाना खिलाना या कपड़ा पहनाना, और दोनों में ऑप्शन है, दोनों में ऑप्शन। 10 मिसकिनों को खाना खिला दो या कपड़ा पहना दो, इसको हजरत ने दो पार्ट में कर दिया। एक ऑप्शन है खाना खिलाना, अगर ये नहीं है, दूसरा ऑप्शन है कपड़ा पहनाना, उसके बाद तीसरा ऑप्शन अलग है, चौथा ऑप्शन अलग है, इसको चार कैटेगरी में कर दिया। अल्लाह का कलाम सामने, औ किस्वतुहुम, या उन्हें कपड़ा पहना दो, उन्हें खाना खिला देना या उन्हें कपड़ा पहना देना। औ तहरीरु रकबा, ये भी इख्तियारी है। इसके बाद फिर क्या है? इसके बाद गुलाम आजाद कर देना। अब तहरीरु रकबा के अंदर ऐसा खिलवाड़ कर डाला, अस्तग़फिरुल्लाह, मुझे शर्म आती है पढ़ने में भी। तहरीर, आप जानते हैं अरबी जबान का लफ्ज है, उर्दू वाली तहरीर नहीं है, ये तहरीर नहीं है, अरबी जबान की है, ये उर्दू जबान की तहरीर नहीं है, कलम से लिखने वाली तहरीर करने वाली, ये किताबत नहीं है, ये तहरीर है। तहरीर हर्र, युहर्रिर माने होते हैं हुर्र बनाना, हुर्र बनाना, आजाद करना, हुर्र बनाने को तहरीर कहते हैं। क्या कहा? का तहरीर रकबा, गुलाम आजाद करना। तर्जमा क्या कर दिया? तर्जमा कर दिया, उसको लिख करके दे दे, तहरीर करके दे दे कि इतना इतना पैसा दे देगा तो तू आजाद हो जाएगा। अस्तग़फिरुल्लाह, गुलाम आजाद करना है खरीद करके, अपने पास गुलाम है तो आजाद करना, या खरीद करके आजाद करना है, ये सब कहां से आ गया भाई? मुकातबत की बात कौन ले आया यहां पर? यह कफारा देना है। आपको अख्तियारी नहीं कि आपका गुलाम है तो आप मुकातबत करके भी उसको छुट्टी दे सकते हैं, यह कफारा है कसम का, जिसमें गुलाम आजाद करना है, तहरीर लिख के देना नहीं। अस्तग़फिर, इतना अगर पता ना हो एक आदमी को कि ये अरबी जबान कुरान करीम के अल्फाज हैं, ये आयत करीमा है, और मशहूर मसले से मुतालिक है, कसम के कफारे से मुतालिक है, वहां तर्जमा करता है आदमी की, उस गुलाम को तहरीर लिख करके दे दे, अस्तग़फिरुल्लाह, क्या है ये? जहालत है कि नहीं है? ये तालुम है कि नहीं है? ये आलिम जाहिर करने की बात है कि नहीं है? ये जबरदस्ती इल्म की दावेदारी है कि नहीं है? ये क्या हक पहुंचता? आपको नहीं पता था, आप बोल देते कि मुझे नहीं मालूम है, मुझे नहीं मालूम है, मैं देख के बता दूंगा। अगर आप स्टेज नहीं छोड़ने को तैयार हैं तो कहते कि मैं देख के बता दूंगा, या किसी आलिम से आप पूछ लीजिए। लेकिन नहीं, अगर हजरत ने अगर जवाब नहीं दिया तो वकील साहब की तोहीन हो जाएगी, क्योंकि फॉलोअर बहुत ज्यादा है, कम हो जाएंगे। अस्तग़फिरुल्लाह, इसीलिए तो, वरना क्यों नहीं, ला अदरी क्यों नहीं कहा, क्यों नहीं रुका कि मुझे नहीं मालूम है, क्यों कुरान की आयत को गलत पढ़ा, क्यों कुरान की गलत आयत का गलत तर्जमा किया, क्यों मसला गलत बतलाया, ये सारे जराइम क्यों किए वकील साहब ने? इसीलिए तो शोहरत पर असरअंदाज हो जाए कि ये बातें। बहरहाल मेरे भाइयों, मैं आपको क्या बताऊं? अच्छा, चलते चलते, ज़ालिका कफ़ारतु अयमानिकुम इज़ा हलफ्तुम, हलफ यहलिफु के माने कसम खाने के होते हैं। ज़ालिका कफ़ारतु अयमान, अल्लाह फरमाता है ये तुम्हारे कसम का कफ़ारा है जब तुम कसम खाओ। हलफ्तुम नहीं पढ़ा, हलफ्तुम पढ़ दिया। अस्तग़फिरुल्लाह, वीडियो है सबके सामने भाई, वीडियो सुन सकते हैं आप लोग, सुन सकते हैं आप, आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। अब आप बताइए कि हलफ यहलिफु, खलफ यहलिफु का माना नहीं मालूम है, ये कुरान का तिया पाछा करना है कि नहीं है? ये कुरान के साथ खिलवाड़ करना है कि नहीं है? ये तो दीन आसान ना बोलो, दीन आसान तो है, लेकिन जिस माने में है आपको नहीं पता है, उसको दीन आसानी, दीन की आसानी कहाँ बयान की जाएगी? ये बुनियादी मसाइल, आपने हलफ तुमको खलफ तुम पढ़ दिया। अस्तग़फिरुल्लाह, बहरहाल मैं आपको क्या बताऊँ, बहुत अफसोस की बात है, ये बहुत बहुत अफसोसनाक बात है, और ऐसे लोगों की जुरत इतनी ज़्यादा है कि ये बात नहीं आ सकते, तो ही नहीं, इनके एक बार पॉपुलर हो चुके हैं, अब कैसे रिटर्न होंगे? इनकम का क्या होगा, पॉपुलरिटी का क्या होगा, मकबूलियत का क्या होगा, फॉलोअर्स का क्या होगा, सब्सक्राइबर का क्या होगा, और व्यूवर्स का क्या होगा, सारे मसले खड़े हो जाएंगे। इसलिए नहीं, अब दुनिया कितना बोलेगी। डॉक्टर साहब का तस्करा मैंने किया इससे पहले, वो डॉक्टर साहब ये कहते थे, किसी ने कहा कि इस तरह की बातें आप कहते हैं अखबार में, आज ये लोगों ने छाप दिया है आपके खिलाफ, तो कहते थे कितने लोग अखबार को देखेंगे, 50,000 लोग देखेंगे, 1,00,000 लोग देखेंगे, 1,00,000 लोग अगर मेरे बारे में गलत भी समझेंगे तो करोड़ों लोग मेरे बारे में अच्छा समझने वाले हैं, मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। इज़ा लम तस्तही फसना माशीत, जब तुम्हें शर्म ना आए तो जो चाहो करो, ये सूरत हाल हो गई है मेरे भाइयों, अफसोस के साथ कहना पड़ता है। रकबा पढ़ना नहीं आया, रकबा कह दिया। रकबा क्या है भाई? उर्दू का रकबा है, ये चौहद्दी है, ये बाउंड्री है, ये रकबा
गुलाम को कहा जाता है, औ तहरीरु रकबा, या गुलाम को आज़ाद करना। अस्तग़फिरुल्लाह। मेरे भाइयों, बहरहाल ये एक मिसाल है, ये एक मिसाल, एक दो मिसालें हमने आपके सामने पेश कर दी। ऐसे ही अगर आप जाएंगे आगे बढ़ेंगे, एक मिसाल मैं और आपको दे देता हूँ। एक हाफिज जी है, बहुत फेमस है, पूरा सेंटर वेंटर कायम कर रखा है, मस्जिद वजिद बना रखी है, और बड़े जुब्बे गुतरे में रहता है। आप देखेंगे इतना ज़्यादा सुंदर दिखेंगे आपको जुब्बे गुतरे में, कितना इमाम हरम भी इतना तामझाम नहीं करते होंगे। मेरे भाइयों, अफसोस के साथ कहना पड़ता है यार, ये जायज़ नहीं है मेरे भाइयों। अल्लाह वास्ते, आप जब आलिम नहीं हो तो क्यों अपने हुलिया ऐसा बनाते हो कि तुम आलिम हो, इमाम हो, फाजिल हो, मुहद्दिस हो, ऐसा हुलिया क्यों बनाते हो? उलमा भी जो होते हैं वो भी सादगी से ज़िंदगी गुजारते हैं, आपको शर्म नहीं आती? शर्म नहीं आती? ये शोहरत का लिबास है, ये लिबास शोहरत से मना किया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। जुब्बे उब्बे पहन करके, उतरा उतरा मार करके, मिशला वगैरह पहन करके बैठते हो, अल्लाह वास्ते डरो अल्लाह तबारक व तआला से। ये गलत है मेरे भाइयों, गलत है, गलत। शोहरत का लिबास है ये, और आप इल्म वाले भी नहीं हो, आलिम भी नहीं हो, और हुलिया आपने इमाम हरम का बना रखा है, अरबों का, बड़े बड़े उलमा का आपने चेहरा बना रखा है, दुरुस्त नहीं है ये। वैसे भी उलमा अगर होते, उलमा भी अगर हो, तो इतना तकल्लुफ करना, इतना ज़्यादा तामझाम करना, ये मुरुवत के खिलाफ है, उनके अदब के खिलाफ है, ये मुनासिब नहीं है। उलमा सादगी पसंद हुआ करते थे मेरे भाइयों। बहरहाल, आपको मैंने इशारा कर दिया इससे पहले कि कोरोना के इस मसले में पिछले साल से इक्कीस साल तक उम्मत के किबार उलमा ने फैसला किया कि मस्जिदों को बंद करने में कोई हर्ज नहीं, जायज़ है, मसलहत है, उम्मत की खैरख्वाही है ये मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों। इसके शवाहिद मौजूद हैं बहुत सारे दलाइल के अंदर, और उसकी तावील किया है इन हाफिज जी ने, मैं उसमें नहीं जाना चाहता, बहुत तावील की है, दूर की कौड़ी इधर उधर की ला करके बयान किया, और जिन हदीसों को, जो हदीसें बुनियादी दलाइल हैं उनके साथ खिलवाड़ कर दिया, इधर का उधर कर दिया, और अपनी बात साबित करके उम्मत के किबार उलमा को और उम्मत के सारी उम्मत के उलमा को, जिन लोगों ने कोरोना की इस महामारी के माहौल में मस्जिदों को बंद करने के जायज़ होने का फतवा दिया है, उन सबको जहालत, जहालत है ये, जाहिल करार दिया है। अस्तग़फिरुल्लाह। इस कदर जुर्म उम्मत के उलमा के सिलसिले में। अच्छा, और यही एक मिसाल मैं और आपको बताऊं, इसी कोरोना के माहौल में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की सही मुस्लिम वगैरह की बुखारी की हदीस पढ़ डाली, एक हदीस पढ़ी, सही बुखारी की रिवायत है, औब बिन मालिक की रिवायत है, और भी जगहों पर है यह रिवायत, उसकी हदीस पढ़ा, उसके अंदर यह बयान फरमाया कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाया था कि क़यामत से पहले छः चीज़ों को शुमार करो, यानी छः निशानियाँ अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाई। पहली बात, कहा अल्लाह के नबी ने मेरी मौत, एक तो क़यामत से पहले एक अलामत यह कि मेरी मौत हो जाएगी। दूसरी बात, अल्लाह के नबी ने फरमाया फतेह बैतुल मक़दिस, बैतुल मक़दिस फतेह किया जाएगा। उसके बाद अल्लाह के नबी ने फरमाया सुम्मा मुतानुन याखुदु फीकुम कक्वासिल गनम। मुतान या मवतान, मुतान या मवतान, दो तरह के अल्फाज हैं, याद रखो ये मौतान नहीं है, मौत के माने मौत के होते हैं, उसकी तस्निया है मौतानी, मौतानी रजुलानी किताबानी कुर्रासतानी कलमानी, मेरे भाइयों सब लोग जानते हैं तस्निया ये है। अब आप सोचिए, वीडियो आप जब देखेंगे तो आपको क्या मिलेगा मालूम? आपको मिलेगा कि पेशीन गोई फरमाई है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, उसमें कोरोना की तरफ इशारा है, और आपने फरमाया था कि एक वक्त मेरी उम्मत पर आएगा जब दो दो मौके मौतें वाकई होंगी। दो दो मौतें, ये क्या है? दो मौतें क्या है भाई मेरे? अमत तनस नतईनी वाहिए तनस नतईनी, अल्लाह तुरे हमें दो मरतबा मौत दी, दो मरतबा जिंदगी। तो कुरान की आयत में भाई हमारा वजूद हुआ तो पहले हम आदम में थे, आदम में थे, आदम से निकले वजूद में आए, तो एक मौत थी जिंदगी हो गई, फिर मौत होगी, और फिर उसके बाद फिर बास होगा, तो दो मौतें दो जिंदगी तो ठीक ही है, लेकिन एक वक्त आएगा कि दो मौतें होंगी। अरे अजीब बात है, दो मौतें कहाँ से आ गई भाई? ये मौतान नहीं है, और जबान से हाफिज जी पढ़ते भी है मौता मुतानुन मौतानुन, अस्तग़फिरुल्लाह, और तर्जमा करते दो मौतें, ये क्या है भाई? दो मौतें क्या? अच्छा, उसके बाद फिर गुफ्तगू आप सुनते चले जाएंगे तो आपको कहीं दिखाई नहीं देगा दो मौतों का सबूत, कहीं भी नहीं। बात कोरोना की कर रहे हैं, दो मौत कहाँ है यहां पर? बात कर रहे हैं बहुत मौतें होंगी, बहुत मौतें होंगी, बहुत मौतें होंगी, और हदीस क्या पढ़ा? दो मौतें होंगी, तर्जमा कर दिया दो मौतें होंगी, मुतानुन मौतानुन बढ़ भी रहे तनवीन के साथ, और उसके बाद हदीस में लिखी हुई तनवीन पढ़ रहे और तर्जमा करते दो मौतें, अस्तग़फिरुल्लाह, क्या है ये? जिहालत नहीं है? अरे भाई, अल्लाह वास्ते, या तो पूरी तैयारी करके आ गए होते, अच्छे से पढ़ लेते अहले इल्म को, देख लेते उसकी तशरीह, देख लेते उसके अल्फाज, देख लेते, और उसके बाद लिखी हुई हदीस को गलत पढ़ते हैं आप, तर्जमा गलत करते हैं, अजीब बात है, और उसके बाद फिट कर दिया, तशरीह कर दिया उसकी गलत सलत, और पूरी उम्मत के हवाले कर दिया। किस उम्मत के आलिम ने इस हदीस को पेश किया है और कहा है कि इससे मुराद कोरोना है?
का क्वासिल गनम की मिसाल दी हुई है। मेरे भाइयों, क्वासिल गनम में जो मौतें होंगी, जिसके तरफ इशारा किया शारहीन ने, वजाहत की है, वो मौतें ऐसी नहीं होंगी। आज हिंदुस्तान के अंदर ठीक है 1.5 लाख 2 लाख 2.5 लाख की मौत हो गई, ठीक है। पूरे हिंदुस्तान का सर्वे आप करेंगे 130-35 करोड़ 40 करोड़ में, अगर मिसाल के तौर पर 1.5 लाख 2 लाख 2.5 लाख की मौत भी हो गई, तो क्या ये कसरते मौत है? ये कसरते मौत है? जब ये ककवासिल गनम वाली जो बात है, तो पूरा का पूरा रेवड़ मर जाता था, इक्का दुक्का जीते थे, वरना सब मर जाते थे, और धीरे धीरे वो भी मर जाते थे। कहां से आपने उठा इसको फिट कर दिया, और फिट करने के बाद सारी उम्मत के हवाले कर दिया कि सारे उलमा ने तशरीह की है? किस आलिम ने कहा है कि ये जो हदीस है ये कोरोना के माहौल के लिए फिट की गई? मेरे भाइयों, कितने लोगों की मौत हुई है? पूरी दुनिया का सर्वे आप कर लीजिए, क्या कसरते मौत है ये? 1 लाख में क्या 60,000 लोगों की मौत है? ये 70,000 लोगों की मौत है? कैसे आप फिट कर सकते हैं इसको? हां, आप ये कहिए कसरते मौत की तरफ, आपने दो मौतें कह दिया। अफसोस के साथ मुझे कहना पड़ता है, अल्लाह वास्ते मेरे भाइयों, क्यों जग हसाई करते हो? और मैं ये बात इसलिए कह रहा हूं क्योंकि सारी दुनिया में आम है ये। आपका तो चैनल है, आपका तो सारा निजाम है, सिस्टम है मीडिया का, और आप बहुत तेजी के साथ इसको वायरल करते हैं, सारी दुनिया में फैला हुआ है। हमारे किबार उलमा ने भी अल्हम्दुलिल्लाह इस पर रद्द किया है, जवाब दिया है इसका, अल्लाह उनको जज़ाए खैर अता फरमाए। मैंने वो भी सुना है, इत्तेफाक से किसी ने मुझे वो भी भेजा, अल्लाह उनको जज़ाए खैर अता फरमाए। शेख अशफाक सलफ़ी साहब, अल्लाह उनको सेहत अता फरमाए, और अल्लाह अज़्ज़ा वजल सेहत व आफियत के साथ उनकी ज़िंदगी दराज फरमाए, उम्मत को उनसे खूब फ़ायदा उठाने की तौफीक बख्शे, आमीन रब्बिल आलमीन। लेकिन अफसोस, आज भी वीडियो मौजूद है, वायरल हो रही है, यूट्यूब पर नशर है, और न जाने कहाँ कहाँ नशर हो चुकी है। जहालत का आलम यह है कि आदमी जरी हो जाता है। इल्म वाले से गलती हो जाए तो वो मुतवाज़े होता है, वो जल्दी से उसको ख़त्म करने की कोशिश करता है, लेकिन ये जरी हो जाते हैं, पॉपुलर हैं, बदनामी हो जाएगी, चलने दो ऐसे, फिर धीरे धीरे लोग भूल जाएंगे, कोई बात नहीं, नया मसला आ जाएगा। अस्तग़फिरुल्लाह। बहरहाल मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि ये चंद मिसालें, और मिसालें हैं मेरे भाइयों, लेकिन उसका मुझे वक्त नहीं है। एक पगड़ी वाला इंजीनियर, पगड़ी उगड़ी बांध करके, हमने कहा था ना कि हुलिया लोग बनाते हैं, बिल्कुल हुलिया बनाएंगे, बिल्कुल ऐसे लगे कि ये तो मतलब अहद सलफ का चेहरा है इस तरह से, और किताब तामों का गट्ठर खूब जमा कर लेते हैं, और उसके बाद सारी अकलानियत, अकल परस्ती, और इसके खिलाफ उसके खिलाफ, ना सही ज़ईफ़ का पता है, ना कुछ बुनियादों का पता है, ना इल्म के उसूलों का पता है, ना इल्म की उसूली बुनियादी तालीम, नहीं कुछ भी नहीं। हमने कहा यही मसला है ना, यही मसला है। अब जब आउटसाइडर लोग दुखला लव आफता अल उलूम व अहलिहा, ला आफता अल उलूम व अहलिहा मिन दुखला फीहा, इल्म, हुनर, इल्म, अहले इल्म के ऊपर सबसे बड़ा फितना अगर कोई है, सबसे बड़ी आफत अगर किसी की है, तो वो आउटसाइडर्स की है, दुखला की है, जो होते नहीं हैं इल्म वाले, जाहिल होते हैं, लेकिन उलमा के बीच में घुस करके उलमा वाले काम करना शुरू कर देते हैं। इल्म और अहले इल्म पर इससे बड़ा, इससे बड़ी आफत कोई और नहीं हो सकती है मेरे भाइयों। ये है ना उसकी मिसाल। ये पगड़ी वाले साहब जो इंजीनियर साहब, इन्होंने पूरी दुनिया के अंदर अपनी राफिजियत का चेहरा खोल दिया है। अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह, अब कोई शक भी नहीं करता। बहुत सारे लोग, सैकड़ों हज़ारों लोग तौबा करके उनसे दूर हो चुके हैं, किनारा कश हो चुके हैं, और उनकी राफिजियत नवाजी और राफिजियत, खुली राफिजियत सारी दुनिया के सामने आ चुकी है मेरे भाई, मेरे बुजुर्गों। वो भी हजरत बहुत उलमा पर रद्द करते हैं, उलमा को कुरान पढ़ना नहीं आता, ये नहीं होता तकरीर, उनको तजवीद नहीं आती, फला नहीं आता। मेरे भाइयों, अपना जरा अपना चेहरा आईने में देखो, समझ में आएगा। इतना ओल फोल कुरान की आयतों में गलतियाँ, अस्तग़फिरुल्लाह। बहरहाल मेरे भाइयों, मेरे बुज़ुर्गों, बात बहुत लंबी हो गई, माजरत भी चाहता हूँ, दुआ भी करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला हमें और आपको सच्चे उलमा और मुतालिमीन को पहचानने की तौफीक अता फरमाए। इस दौर में जो मीडिया का दौर है, एक ज़माना जब मीडिया कमज़ोर था, उस वक्त ये लोग, इन लोगों का शर, इन लोगों की गुमराहियाँ, इन लोगों की हफवात और बकवास इतना आम नहीं हुआ करती थी, लेकिन ये दौर मीडिया का दौर है, सबसे ज़्यादा ये लोग पावरफुल होते हैं मीडिया के ऊपर, उसके सारे गुण इन्हें मालूम होते हैं, उसके लिए कोशिश करते हैं, जतन करते हैं, और सारे असबाब से लैस होकर के, उम्मत का चंदा है, उम्मत का पैसा है, डोनेशन है, ये है वो है, ऑनलाइन ट्रांसफ़र, ऑफलाइन ये वो, और उसके बाद ये काम है इनका, उम्मत पे गुमराहियाँ फैलाना, गलत फतवे बताना, गलत मसाइल बताना। भाई, आपने दायरे में रहें, आपके लिए भी भला है, उम्मत के लिए भी भला है। बहरहाल मेरे भाइयों, मैं बातें अगर तलख हो गई, लबो लहजा सख्त हो गया, उसके लिए माजरत चाहता हूं मैं, और अल्लाह से दुआ करता हूं कि अल्लाह तबारक व तआला हमें और आपको इस सिलसिले में फ़िक्रमंदी की तौफीक अता फरमाए। इल्म, अहले इल्म, उनकी पहचान, उनकी शनाख्त,
उनका मकाम, उनका दर्जा समझने की तौफीक अता फरमाए मेरे भाइयों और मुतालिबीन को, ब्रदर्स को जो गैर मैदान के लोग हैं, इल्मी मैदान के लोग नहीं हैं, जिन्होंने कुरान नहीं सीखा, तजवीद नहीं सीखा, अरबी ज़बान नहीं सीखा, उलमे शरीयत को नहीं सीखा, नहीं पढ़ा, गर्चे मदरसे में नहीं पढ़े कोई बात नहीं है, लेकिन अहले इल्म की, अहले इल्म की मजलिसों में उनके उनकी शागिर्दी में रह करके मुस्तकिल तौर पर अगर इल्म शरीयत नहीं सीखा है, उन्हें हक़ नहीं पहुँचता कि वो मैदान में स्टेज पर मसद दर्स पर तकरीर, खुतबा, फतवा, तहदीस, तहकीक के लिए दुनिया के सामने अपने आप को बराजमान करें, पेश करें। अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो, अपने आप के लिए भी भलाई की तलाश करो और उम्मत के आवाम को भी गुमराह करने की कोशिश न करो। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबों को होश के नाखून लेने की तौफीक अता फरमाए और सबको, आवाम को, इन ब्रदर्स को और अहले इल्म को, सबको अपनी अपनी जिम्मेदारियाँ अदा करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। वसल्लल्लाहु वसल्लम व बारक अला नबीना मुहम्मद वाला आलिही वसहबी अजमईन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।